Okay, guys, welcome back to the fifth lecture of the communication system. Unfortunately, the planned lecture which we decided to have on Saturday, we couldn't do that because of the fault at my location, and we, for some reason, there was not an electricity for like 5 to 6 hours in my area. So we will try to conclude the chapter number 3 today. So I will start the lecture from the same point where I left. The topic was that we were discussing the different hardware implementations of the modulators and demodulators. And what we were trying to see is that if you want to implement them in the hardware, how we can do that, or what sort of electronic devices can be utilized to generate the different modulation schemes which we have already studied now. So that was the topic which we wanted to go through and which we actually started in the last lecture. Okay, can anybody confirm that they can hear me? Yes, sir, you are audible. Yes, sir. Okay, so the first modulator scheme or the modulation circuit which we want to look at is called the power law amplitude modulator, power law AM modulation, and that is also called the scale law modulator. So the other name for that is the scale law modulators. And why we call them scale law modulators? Because we use a non-linear device which follows a scale law characteristic. Then before I started the lecture, I told you guys that the modulators are basically non-linear and time-variant systems, because modulation involves the generation of the new frequency component. And we have already seen that we have a spectrum of the signal is oriented towards the low frequencies, or we have a low pass signal and we convert that into a band pass signal through the modulation. So that means we are actually generating the new frequencies. The only difference between the amplitude modulation and the other two modulation schemes we will study is that the amplitude modulation doesn't change or alters the shape of the spectrum. So it simply shifts from the low pass to the baseband spectrum, but it doesn't change the spectrum shape. While that is not the case in the frequency modulation and the phase modulation, which will be the topic of the next lecture. Okay, so let's see what's the scalar modulator. So over here, what we can see is that we have a massive signal, and then we are adding it with the carrier signal. This is my carrier signal of amplitude AC, and the frequency is F(C). And then I am passing this signal into a nonlinear device, and then that output signal is being passed through the band pass filter, which is tuned to the carrier frequency. So what we can say is, okay, let's denote the signal which is at this point is as VIT, and then we can denote the signal at this point as V0T. So now over here, this particular nonlinear device is any device which follows the scalar law characteristics. What is meant by the scalar law characteristics? I will write down the expression over here. At the moment, let's assume that we are using a simple PN diode, which we have already studied. So we are using a simple PN diode as a nonlinear device. And we are already aware, because we have studied the characteristics, that the voltage and the current characteristics of the PN diode are actually nonlinear, something like this. So we are going to operate PN diode as a nonlinear device in a nonlinear region, which is this one. Now, it follows this scalar law characteristics. Scalar law characteristics is simply that the output V0T is associated with the input through this particular expression. So A1 is any variable. Similarly, any constant. A2 is also any constant, and then we have, this is the equation. So A1 and A2 are the constants. So these are the scalar characteristics, and the input signal is associated with the output signal through this particular expression. So now what I want you guys to do is, we already know what the input signal is, what's the VIT. So as we can see, that VIT is simply equal to massive signal, which is M of T
plus the carrier signal, which is written over here. This one. So what I want you guys to do is write down the expression for the V naught T naught, substitute the value of VIT in this particular expression, open the square, and then see if I pass that expression through the band pass filter, which is tuned to FC, which terms are left. So these are the 2-3 steps which I want you guys to do quickly, and then let me know what's the V naught T value after that signal has passed through the band pass filter tuned to U, tuned to carrier frequency. ये तमाम लोग करें जी जल्दी से सर. So someone is gonna tell me the expression for the U of T. U of T is basically the signal which has been passed through the band pass filter tuned to a carrier frequency. So any component whose frequency spectrum is oriented at or centered at the FC is going to pass through it, and if the spectrum is oriented towards the zero or it's towards the higher frequency, if it's centered towards the higher frequency, it's going to be truncated due to this band pass filter. So guys, quickly iske andar substitute kare, VIT ki jagah pe expression substitute kare, sphere ki value ko open kare. और उसके बाद देखें कि अगर आप इसको बैंड पास फिल्टर में से पास करते हैं तो कौन कौन सी टर्म आपके पास बच जाती है. जो वो टर्म्स बेटा जी आपके पास बच रही है वो कोई बंदा मुझे लिखवाएगा अभी. सर A1 AC. अच्छा एक मिनट. ओके A1 AC cos 2 पाई FCT cos 2 पाई FCT प्लस 2 टाइम्स ऑफ A2 AC plus 2 times of A2 AC, yes. M of T. Cos 2 pi FCT. Very good. Okay, shabash. So what we can see is that our colleague has basically told us the signal components which are actually centered at FC. अगर मैं इनके स्पेक्ट्रम ड्रॉ करूँ तो ये बेटर ही सेंटर्ड है एफ सी के ऊपर, ये भी सेंटर्ड है एफ सी के ऊपर. दैट्स व्हाई दे हैव पास टू दी बैंड पास फिल्टर विच इज ट्यून्ड टू एफसी. ओके अब अगर मैं थोड़ा सा इसको कर लूँ. अच्छा यहाँ पे जो बैंड पास फिल्टर है उसकी जो विड्थ है दैट इज 2W, वेयर W इज द बैंड विड्थ ऑफ माय मैसेज सिग्नल. ओके सो नाउ इफ आई टेक अ कॉमन फ्रॉम हियर व्हाट आई एम गोना डू इज आई एम सिंपली गोना टेक AC A1 कॉमन. ठीक है AC A1 को अगर मैं कॉमन ले लूँ this expression message, then I'm going to get cos 2 pi FCT. इसको भी मैंने common ले लिया. So what I have left is 1 plus 2 A2 4 A1 and M of T. So that is what I'm left with now. Okay, so now here we have a constant. This is some constant, and then we have this particular term which is written over here. Okay. So now, if I ensure that, sir, आपकी आवाज काफी कट. सर आपके आवाज नहीं आ रही. बेटा मैं बोल ही नहीं रहा फिलहाल, एंड आई एम नॉट सिटिंग इन द यूनिवर्सिटी एट द मोमेंट, सो नाउ द प्रॉब्लम इज एट योर एंड नॉट माइन. ओके सो 2A टू A1 एंड MT, व्हाट वी आर गोना से इज, देखिए एक बार याद रखिएगा आप तमाम लोग. Let me clarify one thing. I understand that there are issues in the connectivity. Those could be at my side and those could be at your side as well. What I can do in best of my capacity, I am doing that. Okay. I mean, I have tried the university, now I am trying the home. Why I am trying the home network? Because I have taught the signal systems course from my home. Achha,
maybe I'm not saying that it's not possible कि मेरा network curate करता होगा करता होगा या कुछ नहीं but this is how it's gonna be now okay so you guys have to manage but please clear be very very clear about one thing the connectivity issue shouldn't be an excuse by any student in the end when they're gonna appear for the assessments आपके पास बेटा जी books मौजूद हैं आप लोग वो पढ़ें Okay, this is consider it as a simple plus point. आपके lectures हो रहे हैं online. ठीक है अब जिसकी जिस तरह की connectivity है, he has to he is taking the advantage of that thing. या तो अपनी connectivity को improve कर लें थोड़ा सा. But that is not something which I can ask the students to do. ठीक है What you can do is you have the book. Book पढ़े जनाब. और अगर किसी को नई चीज समझ आती तो फिर मेरे से one to one भी अगर किसी को कोई article समझ आता But from now onwards, I don't want to hear the issue of the connectivity. Yeah, that is understood. कि है और उसका मेरे पास कोई इलाज नहीं है यार सीधी सी बात है ठीक है तो अब आपने इसी तरह बियर करना है अगर आपको ऑनलाइन में प्रॉब्लम आती है आप उसके बाद रिकॉर्डेड लेक्चर सुन लें रिकॉर्डेड लेक्चर भी आपके पास बेटा जी मौजूद है तो try to manage. But the one point which I want to clarify that this excuse that I couldn't perform well in the course of communication systems mainly because I have a connectivity issue is not gonna give you any relaxation in the end. ठीक है किताबें आप लोगों को पढ़नी है और problems आप लोगों ने खुद solve करने हैं जहाँ पे पूछते हैं I am here for the help जो कि मैं आपको समझा दूंगा चीजें और मैं आप लोगों को उसके बारे में बताऊंगा तो इस वजह से मैंने कहा मैं थोड़ा सा ये चीज क्लेरिफाई कर दूं बिकॉज इवन यू आर हैविंग द प्रॉब्लम राइट नाउ आई हैव नो सोल्यूशन नाउ मेरे पास और कोई सोल्यूशन नहीं सीधी सी बात सवाल है इसके कि मैं ऑफलाइन लेक्चर रिकॉर्ड करना शुरू करूं अपने पास और मैं वो अपलोड कर दिया करूँ ठीक है दैट इज द ओनली सोल्यूशन यहाँ पे मैं ये किया करूँ कि मैं आप लोगों को विच आई शुड एक्चुअली डू जो कि मुझे करना चाहिए जो कि मैं नहीं कर रहा What I should do is actually to assign you the topics and then ask you guys कि ये पढ़ के आओ और मेरे से online में जिस जिसको query है वो पूछ ले That is how the online is actually ठीक है That I assign you the topics आप लोग खुद पढ़े और class में आके मेरे से जिस बच्चे को जो सा problem issue है वो पूछ ले Because then that all these excuses ये सारा कुछ खत्म हो जाएगा जिन्होंने पढ़ना है उन्होंने पढ़ना जिन्होंने नहीं पढ़ना उन्होंने बस नहीं पढ़ना फिर So I hope that I have made my point clear. This is how it's gonna be. Connectivity issues है. आप बाद में recorded lecture सुने, वो भी ठीक नहीं है. तो किताब पढ़ें. और किताब पढ़ने में कोई चीज़ समझ नहीं आती है, तो मैं हाज़र हूँ. मुझे जिस time पे ping करेंगे, मैं आपको respond करूँगा. Okay. The thing is that we are. I don't know how I'm going to conclude this course and how I'm going to complete your lecture, complete your course. आपका course content मैं किस तरीके से पूरा करूँगा? University administration मुझे कह रही है कि जी सातवां हफ्ता चल रहा है, मेरा पांचवां lecture चल रहा है, एक lecture मेरी अपनी वजह से छूटा जो कि मैंने आप लोगों का makeup करना है. अगले week में वो कह रहे हैं कि आप लोगों के mids हैं, साथ वो ये भी कह रहे हैं कि mids में आप लोगों का lecture भी है. तो बेटा जी ये तो खिचड़ी बनी हुई है full time. आप लोगों को already पता है. इस वजह से जो बंदा पढ़ा रहा है उसकी रात को से सुनते जाओ और कोशिश करो कि मैनेज करो ओके गाइस सो ये यू ऑफ टी यहाँ पे गिवन आ गया आपके पास सिग्नल नाउ इफ वी कैन इंश्योर दैट दिस पर्टिकुलर कंपोनेंट जो कि मैं कौन सा कंपोनेंट की बात कर रहा हूँ ये वाला कंपोनेंट इज लेस देन वन अगर हम ये इंश्योर कर लें कि हमारे पास जो ये सिग्नल कंपोनेंट है टू ए टू ए वन एम टी इज लेस देन वन Then can anybody tell me कि ये कौन सी modulation scheme बन जाती है? अगर मैं ये constant इसके ऊपर लगा दूँ, this is some constant value, ठीक है? And if I make this constraint on this particular argument, which type of modulation scheme this one is? Anyone? Sir, one add हो रहा है तो ये universal जो है modulation की. इसका बेटा क्या नाम था? Irtaza. Conventional. बिल्कुल ठीक हो गया जिसको हम कन्वेंशनल एएम कहते हैं जिसको हम कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन कहते हैं या जिसको हम डबल साइड बैंड
लार्ज कैरियर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है, ठीक है, वेरी गुड। तो जिसको हम कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन कहते हैं या जिसको हम डबल साइड बैंड लार्ज कैरियर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन कहते हैं, ये हजरात वो आपके पास इम्प्लीमेंट हो चुकी है। सो दिस पर्टिकुलर सर्किट, एज यू कैन सी, दिस पर्टिकुलर सर्किट कैन बी यूज्ड फॉर इम्प्लीमेंटिंग मॉड्यूलेटर्स फॉर द कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन स्कीम, ठीक है। और यहाँ पे एक नॉन लीनियर डिवाइस पी एन डायोड के फॉर्म में मैंने यूज कर लिया। सो गाइस, दिस इज हाउ यू कैन यूज द इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस फॉर द जनरेशन ऑफ द मॉड्यूलेटर सर्किट। सो दिस इज वन एग्जांपल जहाँ पे हमने कन्वेंशनल नहीं है हम यूज किया। ओके सर, जो ये वी नॉट में स्केल वैल्यूज थी सर, ये बैंड पास ने खत्म की। बेटा दोबारा पूछे प्लीज। सर जो ये हमने वी नॉट टी में सर जब वैल्यूज पुट की तो उसमें स्केयर की वैल्यूज आ रही थी सर, वो बैंड पास ने खत्म किए जब हम उसे बैंड पास में पास करवाते हैं सिग्नल को। तो स्केयर वाली वैल्यूज है उसका पूछ रहे हो? यस सर। ओके, ये देखो, अच्छा जो उसके, वेरी गुड क्वेश्चन। या तो इस तरह की टर्म आएगी, एम स्केयर टी की टर्म आएगी, ठीक है। अब अगर आप बेटा जी इसका स्पेक्ट्रम ड्रॉ करोगे तो ये अभी भी आपके पास उसी, यानी कि लो पास स्पेक्ट्रम है। अगर मेरे पास ओरिजिनल का स्पेक्ट्रम कुछ इस तरह का था, ठीक है, तो ये जो मेरे पास जो बनेगा एम स्क्वायर टी का जो स्पेक्ट्रम बनेगा, मैं फ्रीक्वेंसी डोमेन की बात कर रहा हूँ बाय द वे, ये मैंने टाइम डोमेन में सिग्नल लिखा है, वो भी इधर ही बनेगा। मे बी उसकी शेप थोड़ी सी आपके पास चेंज हो जाए, लेकिन वो बनेगा इसी के ऊपर। फिर आपके पास एक टर्म जो और आएगी वो आ सकती है कॉस स्क्वायर टू पाई एफ सी टी की, ठीक है, कॉस स्क्वायर टू पाई एफ सी टी की। अब कोई बंदा मुझे ये बताएगा कि इसका स्पेक्ट्रम कहाँ पे है? cos k2 पर fct का स्पेक्ट्रम जो है वो कहाँ पे होगा? क्योंकि अगर तो इसका स्पेक्ट्रम fc पे होना होता तो ये फिर टर्म मुझे तो कहीं लिखनी चाहिए थी, जो कि मैंने नहीं लिखी हुई। तो इसका बेटा जी स्पेक्ट्रम कहाँ पे है फिर? हाँ भाई, ये टर्म आपके बैंड पास फिल्टर ने क्यों रिजेक्ट कर दिया? व्हाट्स द रीजन दैट दिस टर्म हैज बीन रिजेक्टेड बाय द बैंड पास फिल्टर? सर इसका एक स्पेक्ट्रम टू टाइम्स ऑफ एफसी पे होगा और एक जीरो पे। वेरी गुड, वो आपने किस तरह बताया है कि टू टाइम एफसी पे होगा? सर मेनली ये कॉस स्क्वायर है तो हम इसे यूं लिख सकते हैं, कॉस ऑफ दिस इनटू कॉस ऑफ दिस और फिर अप टू सम फार्मूला लगा लो जो मैथमेटिक्स में लगाते हैं। बिल्कुल, उस तरह भी लिख सकते हैं, या फिर आप cos के थीटा का 1 plus cos 2 थीटा डिवाइड बाय 2 करके, ठीक है। तो आई कैन राइट दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन एज 1 plus cos 4 pi fct डिवाइडेड बाय 2, मैं इसको इस तरह लिख सकता हूँ, cos के थीटा को 1 plus cos 2 थीटा डिवाइड बाय 2 करके लिख सकता हूँ। तो बेटा जी एक स्पेक्ट्रम इसका 0 बनेगा, एक डीसी कंपोनेंट है, और दूसरा स्पेक्ट्रम जो है वो आपका 2 टाइम fc के ऊपर बनेगा, जिस तरह भी हमें बताया। तो दैट्स व्हाई ये cos k 2 पर fct वाली टर्म जो है ये भी बैंड पास फिल्टर में से बच्चे पास नहीं होगी, क्योंकि इसमें एक dc टर्म आता है 1 by 2 वाला, जिसका मतलब है 0 पे है, और दूसरा टर्म जो इसका स्पेक्ट्रम बनता है वो 2 fc पे बनता है, जबकि मैंने अपना बैंड पास फिल्टर ट्यून किया हुआ है fc के ऊपर। तो इस वजह से स्केयर वाली टर्म ये भी पास नहीं करती और ये वाली टर्म जो है ये भी बैंड पास फिल्टर में से पास नहीं करेगी, ठीक है बेटा जी। जिसने क्वेश्चन पूछा था उसको क्लियर है? यस सर। अच्छा जी, लेट्स सी द नेक्स्ट वन। दिस इज द स्विचिंग मॉड्यूलेटर एंड नाउ द पर्पस ऑफ पी एन डायोड ओवर हियर, द पर्पस ऑफ डायोड इन दिस पर्टिकुलर सर्किट इज एज अ स्विचिंग डिवाइस, ठीक है। हमें ऑलरेडी पता है कि डायोड को हम एज अ स्विचिंग डिवाइस भी यूज कर सकते हैं और उसको एज अ नॉन लीनियर डिवाइस भी यूज कर सकते हैं। अभी ये स्विचिंग डिवाइस में क्यों यूज हो रही है? बिकॉज आई एम टेकिंग द आउटपुट across this RL, ठीक है, मैं आउटपुट ले रहा हूँ इस RL जो कि मेरा लोड रेजिस्टर है उसके यहाँ पर इसके पैरेलल से, सो दैट इज माई वी नॉट टी। सो नाउ द डायोड इज ऑपरेटिंग एज अ स्विचिंग डिवाइस, ठीक है। अच्छा, अगर हम इसकी डायग्राम बनाना चाहें जिस तरह हमने पहली बनाई हुई थी, तो वट आई कैन ड्रॉ इज दैट आई हैव अ मैसेज सिग्नल एम ऑफ टी, सिमिलरली मेरे पास एक एडल सर्किट है प्लस, and then I have an oscillator जो कि मेरा carrier component, मेरा carrier generate कर रहा है, let's call that AC cos
2 pi fc t. And then this is my vid, jis tarah hum logon ne pehle likha. So let's write that. And then I have a switching diode. Switching diode, and I am writing ideal. Ideal का मतलब ये है कि कोई voltage drop वगैरह उसके साथ associated नहीं. And then I am going to get V naught T. Okay. And then similarly, I am going to pass it through band pass filter, which is tuned at fc. और इसके बाद जो मेरे पास आउटपुट आएगी दैट इज गोइंग टू बी द मॉड्यूलेटेड सिग्नल. कौन सी मॉड्यूलेटेड सिग्नल होगा वो भी हम देखते हैं. तो बेटा जी ये जो डायग्राम यहाँ पे बनी हुई है उसको मैंने ब्लॉक रिप्रेजेंटेशन में यहाँ पे बना दी. सो ये दीज टू डायग्राम्स आर एक्चुअली सेम. ठीक है, यही डायग्राम मैंने ब्लॉक रिप्रेजेंटेशन में यहाँ पे बनाई. ओके, सो वन थिंग विच वी नीड टू इंश्योर ओवर हियर इज दैट द एसी जो कि मेरे पास एम्पलीट्यूड है कैरियर का, that is much larger than the message signal. Because if I ensure this particular condition, then that means ki mere paas jo switching hai yahan pe, jo ki diode ki switching hai, that is going to be controlled by the carrier component and not by the message component. Theek hai? So agar hum isko ensure karte hain ki carrier jo hai, amplitude of the carrier is much larger than the message signal, so by doing that actually we are ensuring ki jo switching hai wo control karega mera carrier, ठीक है, नॉट द मैसेज सिग्नल. ओके, नाउ लेट मी ड्रॉ व्हाट द वी नॉट टी व्हिच इज द आउटपुट इज सिंपली गोइंग टू बी इक्वल टू वी आई टी. इसको मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कैरियर सी ऑफ टी. So VIT, V naught is going to be VIT when P of T is going to be greater than zero. जब positive होगा cycle, तो आपके पास diode जो forward biased होगा, और जब forward biased होगा, तो आपके पास output पे जो भी चीज यहाँ पे आ रही है वो pass होगी. And when the value of CT, which is the carrier, is less than zero या negative, तो उस केस में आपके पास diode reverse biased होगा and we are not going to get anything at the output. So now, if I see what's the V naught T, so V naught T is simply, अच्छा, by the way, यहाँ पे addition नहीं है, ये एक मिनट मुझे बुक से चेक करना है. Yes, ठीक है, ओके, ठीक है, addition. Now V naught T, which is over here, which is being passed to the switching diode, ideal diode, so that is going to be equal to V I T S T. S T is the switching waveform जो कि मैं भी आपके सामने बनाता हूँ. तो S T जो है वो मेरे पास switching waveform है जो कि basically ये बनी हुई है. This is my switching waveform. अब हम क्या कर रहे हैं कि अगर मैं वी आई टी को एक ऐसी वेव फॉर्म के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ, दैट इज ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है और ये डायग्राम, ये दोनों एक ही ऑपरेशन को रिप्रेजेंट करती है. हमने ये कहा कि एस टी की वैल्यू वन है, तो इफ आई मल्टीप्लाई विद वन आउटपुट इज गोइंग टू बी द वी आई टी, और एस टी की वैल्यू जब जीरो होगी तो वी आई टी जीरो से मल्टीप्लाई होगा और आउटपुट जीरो होगा. नाउ हाउ द एस टी is associated with the carrier component C of T. So that is important thing जो कि मैं अब यहाँ पे draw करने जा रहा हूँ. That means ये देखो भाई, ये मैंने एक कैरियर बनाया है, ठीक है, ये उसका कोई एम्पलीट्यूड है ए ऑफ सी, ठीक है, थोड़ा सा. ओके, सो व्हेन द वैल्यू ऑफ सी टी इज ग्रेटर देन जीरो, जब पॉजिटिव साइकिल आएगा तो डायोड फॉरवर्ड बायस होगा,
और आउटपुट जो है वो सिंपली वी आई टी के इक्वल होगी, यही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है, आउटपुट वी आई टी के इक्वल होगी। और एस टी की वैल्यू जो है वो क्या है, वन है, क्योंकि जब डायोड पॉजिटिव है, when the cycle is positive, so my ST waveform is basically one. Okay. When CT is less than zero, which means I am talking about this region. जब आपके पास negative cycle है, तो diode reverse bias होगा, और reverse bias में आपके पास output आएगी zero. तो यही चीज यहाँ पे भी हो रही है कि output आपके पास आएगी zero. क्यों? क्योंकि ST की value इस region में क्या है? Zero है. ठीक है. तो हमने इस switching operation को मैथमेटिकल फॉर्म में इस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन के साथ लिख दिया, और एस टी को हमने डिफाइन कर दिया कि ये दिस इज माय एस टी व्हिच इज माय स्विचिंग वेवफॉर्म। सो व्हाई हमने ऐसा क्यों किया है, बिकॉज नाउ यू गाइस ऑलरेडी अवेयर ऑफ द फोरियर रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर वेवफॉर्म। इस वेवफॉर्म की फोरियर रिप्रेजेंटेशन हमें पता है, सो दैट्स व्हाई आई हैव रिप्रेजेंटेड दिस स्विचिंग फिनोमेना इन टर्म्स ऑफ द स्विचिंग वेवफॉर्म। ओके, so let's write down the expression for the V naught T now. V naught T is simply equal to switching waveform, or VIT का जो expression है वो लिख लो, that is the message signal plus the carrier signal. अच्छा, now the next part is now this is a periodic signal, so I am going to write down the Fourier series of ST. मेरे पास जो ST signal है उसकी मैं Fourier series के लिख रहा हूँ, अगर उसको मैं उसमें represent करूँ, that is the Fourier series. ओके गाइस, सो दिस इज द फोरियर सीरीज ऑफ दिस स्विचिंग वेवफॉर्म। ये जो खतरनाक किस्म की इक्वेशन लिखी गई है यहाँ पे, दिस इज बेसिकली बीइंग प्रूव्ड इन इक्वेशन 2.2.11। अच्छा, चैप्टर नंबर 2 इज ऑल अबाउट द सिग्नल एंड सिस्टम्स। ठीक है, इस वजह से हम उसकी बहुत सारी चीजें यहाँ पे आपको रेफर कर रहे हैं, ताकि अगर किसी को कंफ्यूजन है तो वहां से जाके देख ले। ओके, सो दिस इज द फोरियर सीरीज रिप्रेजेंटेशन ऑफ द एसटी व्हिच इज दिस पर्टिकुलर वेवफॉर्म, जो कि स्विचिंग वेवफॉर्म है, जो कि 1 0 के दरमियान जो है वो बेसिकली फ्लक्चुएट कर रही है। अच्छा, नाउ वन थिंग सर, कौन सी क्वेश्चन है आपने? ओके बेटा, इक्वेशन नंबर 2.2.11 है सर। इसका तो सिंक फंक्शन ही था बनता शायद रेक्टेंगल का, मे बी। अगर आप इसको ओपन करो तो ओपन करने के बाद ये रिप्रेजेंटेशन उसने इस तरीके से लिखी है, एन 1 से इंफिनिटी तक जा रहा है। So if you will open it up, so you are going to end up at the same point जो कि आप अभी बता रहे हो मुझे। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो कि इस तरह की waveform की sync function बनती थी। ये different representation है जो कि उसने यहाँ पे लिखती है, और इसका लिखने का मकसद सिर्फ ये है कि आगे इसको भी वो use करें। But you are right, that is actually what does. अच्छा, but this is a periodic waveform. ठीक है, ये देख लेना सिर्फ कि periodic waveform है, तो periodic waveform का sync function किस तरह आप draw करोगे। Okay. So 2.2.11 is a reference. You can also consult your original Oppenheim to look at the RS का आपने वहाँ पे क्या चीज पढ़ी थी। ये हमने डिस्कस किया हुआ, बल्कि काफी दफा डिस्कस किया हुआ ये वाली वेवफॉर्म। तो वुडकट का ठीक कह रहा है, पीरियोडिक सिंक फंक्शन बनता है एक्चुअली। ओके, सो इफ यू विल ओपन इट अप, दिस टर्म एक्चुअली शुड एंड अप बीइंग अ सिंक, दैट ही इज एक्चुअली एब्सोल्युटली राइट। ये जो एक्सप्रेशन है ये सिंक बननी चाहिए, क्योंकि वी आर ऑलरेडी अवेयर कि ये जो वेवफॉर्म है इसकी फोरियर सीरीज रिप्रेजेंटेशन या फोरियर ट्रांसफॉर्म जो भी आप कहें उसको सिंक की तरह कुछ बनेगा। अच्छा, नाउ एक चीज जो मुझे यहाँ पे बताना जरूरी है, जो कि मैंने नहीं बताई, कि इसका जो टाइम पीरियड टी पी है यहाँ पे इस वेवफॉर्म का, और ये जो एफ सी है यहाँ पे, जो कि कैरियर एफ सी जो टाइम पीरियड इसका है, तो दीज टू आर actually linked to this particular expression. Time period is simply equal to 1 over fc, जो कि frequency. Because if you are going to ensure this thing, अगर ये expression आप ensure करते हो, तभी ये possible है कि इसके
जिस तरीके से ये पॉजिटिव के अंदर पॉजिटिव आ रहा है और यहाँ पे जीरो के अंदर नेगेटिव साइकिल आ रहा है, दैट इज पॉसिबल ओनली इफ आई इंश्योर दिस पर्टिकुलर कंडीशन दैट टाइम पीरियड ऑफ दिस वेवफॉर्म इज इक्वल टू 1 ओवर एफ सी विच इज कैरियर फ्रीक्वेंसी. अच्छा नाउ मूविंग ऑन, ये हमने यहाँ पे फोरियर सीरीज की रिप्रेजेंटेशन लिख दी. नाउ इफ आई यूज दिस रिप्रेजेंटेशन एंड लेट मी राइट डाउन द क्वेश्चन अगेन. So the V naught TG is simply equal to my message signal. My carrier signal component. और उसके बाद ये पूरी की पूरी टर्म जो के ऊपर लिखी हुई है, ये पूरी टर्म एस टी वाली, ये पूरी टर्म. ओके गाइज, वट आई वॉन्ट यू टू डू इज के इन दोनों टर्म्स को काइंडली आपस में मल्टीप्लाई करें और उसके बाद ये देखें कि अगर आप इस टर्म को पास करेंगे बैंड पास फिल्टर में से विच इज ड्यू टू एफ सी, तो व्हाट इज द यू ऑफ टी विच यू आर गोइंग टू गेट, यू ऑफ टी क्या आपके पास आएगा वो आप लोगों ने लिखना है. अच्छा यहाँ पे एन की वैल्यू 1 से इन्फिनिटी तक जा रही है, तो आई एम गोइंग टू गेट द हायर ऑर्डर टर्म्स. अगर मैं एन की वैल्यू 2, अगर इवन यहाँ पे अगर 1 डालता हूँ तो मेरे पास कॉस 2 पाई एफ सी टी वाली टर्म आएगी, लेकिन अगर मैंने एन की वैल्यू 2 डाली तो मेरे पास यहाँ पे cos 4 पाई या 3 पाई एफ सी टी या 6 पाई एफ सी टी की कोई वैल्यू आएगी जो कि पास नहीं करेगी. ठीक है, तो मल्टीप्लाई दिस टर्म एम टी प्लस ए सी cos 2 पाई एफ सी टी विद दिस पर्टिकुलर टर्म, और यहाँ पे आपको सिर्फ अज्यूम करने की जरूरत है एन की वैल्यू 1, बिकॉज फॉर द हायर वैल्यूज ऑफ द एन यू आर गोइंग टू गेट द मल्टीपल cos स्क्वायर 2 पाई एफ सी टी, ऐसा की चीजें आना शुरू होंगी जो कि पास नहीं करेंगी. तो गो ऑन, मल्टीप्लाई करें दोनों को बैंड पास फिल्टर में से पास करें और मुझे फाइनल टर्म बताएं जो कि u ऑफ t की है कि वो क्या आती है आपके पास. बेशक तमाम हजरात पहले n इज इक्वल टू 1 के लिए एक एक्सप्रेशन को लिख लें, उसके बाद एक एक्सप्रेशन ये और एक एक्सप्रेशन ये, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें क्योंकि इसकी जो हाई ऑर्डर टर्म्स है वो नहीं पास होंगी, और उसके बाद उसको बैंड पास फिल्टर में से पास करें. तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे दिस इज फॉर एन इज इक्वल टू 1 एंड दिस इज फॉर एन इज इक्वल टू 2, मैंने 2 लिखी है. सो व्हाट वी कैन सी इज दैट दिस इज कॉस 6 पाई एफ सी टी जो कि कभी भी पास नहीं करेगा. सो ये वाली टर्म और हायर ऑर्डर टर्म जो है ये बेसिकली बैंड पास फिल्टर में से पास नहीं कर सकती कभी भी. तो ये अब दो टर्म ये हैं और दो टर्म ये हैं, दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करने के बाद बैंड पास फिल्टर में से अगर पास करता हूँ तो जो टर्म पास हो जाती है वो टर्म मुझे कोई बंदा लिखवाए. अब लड़का बता दे, हाँ भाई लड़के बोलो. 2 बाय पाई एम ऑफ टी, एक मिनट, 2 बाय पाई एम ऑफ टी कॉस 2 बाई एफ सी टी और 2 बाई एफ सी टी, ठीक है आगे प्लस ए सी बाई 2, ठीक हो गया cos 2 पाई एफ सी टी, बिल्कुल ठीक हो गया. ओके गाइस, सो दीज आर द टू टर्म्स व्हिच आर गोइंग टू बी लेफ्ट आफ्टर यू पास देम टू द बैंड पास फिल्टर. यहां पे हायर ऑर्डर टर्म्स वैसे पास नहीं करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये दो टर्म्स बेटा जी आपके पास आएंगे. ओके नाउ इफ आई रीअरेंज इट अ बिट, तो मैं अगर थोड़ा सा रीअरेंज कर लूं
सी बाई टू को मैंने कॉमन लिया और कॉस टू पाई एफ टी को भी कॉमन ले लिया। ठीक है जी, आप इसके बाद जो आपके पास रह जाएगी चीज, तो दैट इज गोइंग टू बी वन प्लस फोर एम टी ओवर पाई टी सी। सो दिस इज व्हाट यू आर लेफ्ट विथ। Now again, the same thing, that if we can ensure that this particular term, which is the 4mt over pi ac is less than 1, so this is again going to become the conventional am. Ye again conventional am aapke paas banta hai. So guys, this is again your conventional amplitude modulation. या जिसको हमने डीएसपी लार्ज कैरियर के नाम से भी स्टडी किया है। तो दिस इज अगेन द डीएसपी लार्ज कैरियर। नाउ दिस इज वेरी इजी टू इंश्योर, व्हाई, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में कहा था शायद किसी जगह पे दैट द वैल्यू ऑफ एसी इज मच लार्जर देन द एम ऑफ टी। सो दिस इज गोइंग टू होल्ड एक्चुअली, क्योंकि पाई की वैल्यू 3 पॉइंट समथिंग है, तो ये इसका खत्म करेगा और देन एसी इज ऑब्वियसली मच लार्जर देन एम टी बिकॉज दैट वाज व्हाट माय स्टार्टिंग पॉइंट वाज। ये मैंने कहाँ पे लिखा है, ये मैंने लिखा था कि एसी की वैल्यू एमटी से बड़ी होनी चाहिए। क्यों बड़ी होनी चाहिए? सो वी कैन कंट्रोल द स्विचिंग ऑपरेशन ऑफ द डायोड टू द एसी कंपोनेंट, कैरियर कंपोनेंट, ताकि कंट्रोल करे, मैसेज कंपोनेंट जो है वो स्विचिंग को अफेक्ट ना करे। सो गाइज, दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ द कन्वेंशनल ए एम मॉड्यूलेटर। सो वी कैन ऑल्सो इम्प्लीमेंट द कन्वेंशनल ए एम और द डी एस पी लार्ज कैरियर मॉड्यूलेटर टू द दिस पर्टिकुलर सर्किट विच इज द स्विचिंग मॉड्यूलेटर। तो अभी हमने देख लिया कि यहाँ पे हमने डायोड को यूज किया एज एन आइडियल स्विचिंग सर्किट, पिछले केस में हमने डायोड को यूज किया था एज अ सिंपल नॉन लीनियर डिवाइस, और दोनों केसेस में हमने डीएसपी लार्ज कैरियर या कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन जो है उसको जनरेट करवाया है। सर अच्छा जी, ओके, तो वेयर वाज सर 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 ये जो आपने लास्ट पे बताया कि इसको लेस देन वन होना चाहिए, तो उसमें सिर्फ एम्पलीट्यूड को लेस देन वन नहीं होना चाहिए, एम ऑफ टी तो वैसे ही साथ रहेगा ना। हाँ जी, आप दोबारा पूछे किसका, किसकी बात कर रहे हैं? सर जो लास्ट पे आपने बताया कि 4 एम ऑफ टी डिवाइडेड बाय पाई ए सी लेस देन वन है, तो इसमें सिर्फ 4 ओवर पाई ए सी को लेस देन वन नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारा एम्पलीट्यूड लेस देन 1 होना चाहिए, एम ऑफ टी पे तो नहीं ना डिपेंड करेगा, वो तो साथ वैसे भी मल्टीप्लाई होगा। वो बेटा जी पूरे आर्गुमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा ना, क्योंकि अगर हमने, अगर आप उसको रिकॉल करो तो यहाँ पे टर्म किस तरह की आती थी, ए एम एन टी, यस ये टर्म आती थी सर। एम एन टी जो था वो बेसिकली नॉर्मलाइज सिग्नल था वहाँ पे, यहाँ पे हम एम ऑफ टी की बात तो कर ही नहीं थी कि ये नॉर्मलाइज है कि नहीं, और हमने ये कहा था कि ये जो टर्म है दिस शुड बी लेस देन नॉर्मलाइजेशन के बाद, तो इस वजह से हम यहाँ पे पूरी टर्म कंसीडर करेंगे ना, क्योंकि देखो ओके लेट्स अज्यूम कि 4 ओवर पाई एसी की मैं बात करता हूँ कि ये लेस देन 1 होना चाहिए, लेकिन अगर एम ऑफ टी की वैल्यू लेट्स सपोज 2 है या एम ऑफ टी की वैल्यू लेट्स सपोज 3 है, तो बेटा जी अगर ये लेस देन 1 भी होगा, आप मल्टीप्लाई करोगे भी, तो फिर भी एम ऑफ टी के मल्टीप्लीकेशन के बाद भी ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो। ठीक है, यू आर गेटिंग माई पॉइंट, ये बात समझ आ रही है? Yes, sir. कि अगर एम ऑफ टी का एम्पलीट्यूड ही अगर ज्यादा हुआ तो दिस इज क्वाइट पॉसिबल कि 4 पाई एसी के मल्टीप्लिकेशन के बाद ये सेटिस्फाई ना हो, इस वजह से मैंने ये पूरी टर्म को कहा है कि लेस देन 1 होनी चाहिए। यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी ये कहते थे कि ये नॉर्मलाइज्ड मैसेज सिग्नल है जिसका एम्पलीट्यूड -1 और 1 के दरमियान है, और उसके बाद ये कोई भी फैक्टर है जो कि 1 से कम होना चाहिए, सो दैट्स द डिफरेंस बिटवीन दीस टू। ठीक हो गया, ये बात क्लियर हो गई है? यस सर। चलो गुड क्वेश्चन।
अच्छा जी, बैलेंस मॉड्यूलेटर को अब हम देखते हैं जी कि ये कौन सी मॉड्यूलेशन स्कीम है, क्या जनरेट करता है और किस तरह। अब बेटा जी यहाँ पे जो ए एम मॉड्यूलेटर लगा हुआ है ना, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। कहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं जी, ये जो सबसे पहले डिस्कस किया है ये पावर लॉ ए एम मॉड्यूलेटर, ये एम दिस इज द ए एम मॉड्यूलेटर, दिस इज द ए एम मॉड्यूलेटर, ये पूरा सर्किट। और अभी हमें ये भी पता होना चाहिए कि ए एम मॉड्यूलेटर की आउटपुट किस तरह की आती है, तो ए एम मॉड्यूलेटर की आउटपुट जो है वो ये आती है ए सी ए वन वन प्लस ये फैक्टर और कॉस्ट टू पाई एफ टी, ये भी कोई कॉन्स्टेंट है, ये भी कोई कॉन्स्टेंट है, ठीक है। तो इसकी आउटपुट कुछ इस तरह की आएगी, यानी कि इन सिंपल वर्ड्स वन प्लस समथिंग मल्टीप्लाइड विद द एम टी कॉस्ट टू पाई एफ टी और ए सी ए वन, दिस इज द ए एम मॉड्यूलेटर। अब हम ए एम मॉड्यूलेटर को यूज करते हुए बाकी मॉड्यूलेटर भी बना सकते हैं, वो किस तरह बनते हैं अब वो देखते हैं। अच्छा, तो पहली बात तो ये कि ये एक ए एम मॉड्यूलेटर है यहाँ पे, और यहाँ पे भी एक ए एम मॉड्यूलेटर यहाँ पे लगा हुआ है। अब याद रखिएगा कि ए एम मॉड्यूलेटर जब भी यूज होगा तो बेसिकली आई एम रेफरिंग टू दैट पर्टिकुलर सर्किट विच यू हैव ऑलरेडी सीन, मैं उस सर्किट को आपकी तरफ जो कि स्क्वायर लॉ मॉड्यूलेटर है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा चलो फिर देखो कि क्या आप हो रहा है। एम ऑफ टी इज द मैसेज सिग्नल, दिस इज माई कैरियर ए सी कॉस टू पाई एफ सी टी, और ये दोनों इनपुट हो रही है ए एम मॉड्यूलेटर को, और ए एम मॉड्यूलेटर की आउटपुट किस तरह की आएगी, जिस तरह की कन्वेंशनल ए एम की आती है, विच इज ए सी वन प्लस एम टी कॉस टू पाई एफ सी टी। मैंने यहाँ पे कॉन्स्टेंट साथ नहीं लिखे हैं, ठीक है, विच इज फाइन, ओके, मे बी कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू लिखने की जरूरत नहीं है। तो ए सी कैरियर का एम्पलीट्यूड 1 plus mt cos 2 by ft, this is the sort of the output which I am going to get after the AM modulator. और ये हम already देख चुके हैं, कहाँ पे देख चुके हैं, ये देख चुके हैं AC, A1 कोई भी constant है, 2A to A1 भी कोई constant है, उसके अलावा 1 plus mt cos 2 by ft, तो ये expression इस form की आनी चाहिए। तो मैंने इसी form की expression यहाँ पे लिखी AC 1 plus ft cos 2 by ft, then on the down branch I have minus mt। अब जब मैं माइनस एम टी को पास करूं इसी तरीके से ए एम मॉड्यूलेटर की इनपुट पे माइनस एम टी और कैरियर कंपोनेंट है, सो नाउ इंस्टेड ऑफ द प्लस साइन आई एम गोइंग टू गेट द माइनस साइन ओवर हियर। सो दीज आर द आउटपुट्स, एक आउटपुट आपके पास बच्चे ये है और एक आउटपुट आपके पास, एक मिनट यार, गिव मी अ वन सेकंड। ओके, सो नाउ इफ वी लुक एट द आउटपुट ओवर हियर, तो मेरे पास एक ऊपर प्लस और माइनस, सो ओके करो, यहाँ पे जो आउटपुट आती है ये वाली जो आउटपुट लिखी हुई है देखो ये किस तरीके से आती है, एक इनपुट ये है और एक इनपुट ये और माइनस का साइन है। तमाम लोग काइंडली इसको जरा वेरीफाई कर ले कि यू ऑफ टी ये चीज बनती है या नहीं बनती, करें जी जल्दी से शाबाश। ऊपर वाली को प्लस साइन के साथ लिखिए, उसमें से माइनस करें लोअर वाली टर्म और देखें कि जो आपके पास अब यहाँ पे बनी हुई है इज दैट द वन और नॉट। यस सर यही बनती है। ओके चलो ठीक हो गया फिर तो। ओके सो दिस इज द टर्म फाइनल, नाउ कैन एनीबॉडी टेल मी कि ये कौन सी मॉड्यूलेशन स्कीम है? सो डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर, वेरी गुड, दिस इज डबल साइड बैंड प्रेस्ट कैरियर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। ये टू को थोड़ी देर के लिए अगर हटा दूं तो बिल्कुल वो टर्म बन जाए, तो दिस इज अ डबल साइड बैंड द प्रेस्ट कैरियर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। सो बैलेंस्ड मॉड्यूलेटर जो है दैट कैन बी कंस्ट्रक्टेड बाय यूजिंग सिंपली द एएम मॉड्यूलेटर्स इन व्हिच द डायोड इज गोइंग टू बी यूज्ड एज अ नॉन लीनियर डिवाइस एंड देन वी कैन रिकंस्ट्रक्ट द डबल साइड बैंड प्रेस्ट कैरियर मॉड्यूलेटर। सो अब एक बात याद रखेंगे तमाम लोग, जब भी मैसेज सिग्नल इस तरीके से एक डब्बा आपको दे दूं जिसमें लिखा हो बैलेंस मॉड्यूलेटर, जिसमें लिखा हो बैलेंस मॉड्यूलेटर, उसकी दूसरी इनपुट दे दूं कुछ कैरियर, तो बेटा जी बैलेंस मॉड्यूलेटर की आउटपुट बेटा जी बैलेंस मॉड्यूलेटर की आउटपुट हमेशा टू
एम टी, और जो ये सिग्नल है ये वाला। बैलेंस मॉड्यूलेटर इज बेसिकली अ मल्टीप्लायर सर्किट, ठीक है, एक मल्टीप्लायर सर्किट है जो कि इनपुट को और कैरियर कंपोनेंट को आपस में मल्टीप्लाई करवा देता है और साथ टू के साथ स्केल करवा देता है। तो अब बैलेंस मॉड्यूलेटर अगर इस तरह लिखूं तो याद रखना कि एम टी, अगर मैंने कोई भी आपको सर्किट दे दिया जिसमें बैलेंस मॉड्यूलेटर लिखा हुआ है, इनपुट पे एम टी और यहाँ पे कोई और कंपोनेंट है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके साथ टू लिख देना। ये मत सोचते रहना कि बैलेंस मॉड्यूलेटर किस तरह काम कर रहा है, या क्योंकि मैं सर्किट उसका आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, इसके अंदर ए एम मॉड्यूलेटर्स बनते हैं, वो भी मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में बता चुका हूँ कि वो किस तरह इनकी आउटपुट ये आती है। सो नाउ इन एनी प्रॉब्लम इन एनी असाइनमेंट इफ देयर इज अ वर्ड बैलेंस मॉड्यूलेटर व्हाट एवर द इनपुट्स आर यू सिंपली नीड टू मल्टीप्लाई देम एंड इंट्रोड्यूस अ स्केलिंग फैक्टर ऑफ टू, ठीक है। सो दैट इज द आउटपुट ऑफ अ बैलेंस मॉड्यूलेटर। ये पूरा सर्किट बनाने की जरूरत नहीं है, मैंने पूरे सर्किट की जगह पर सिर्फ बैलेंस मॉड्यूलेटर लिखना है और आप लोगों को दो इनपुट दे देनी है। तो इस चीज को काइंडली क्लेरिफाई कर लीजिएगा अभी कि ये किस तरीके से आपके पास आएगा पेपर्स के अंदर या असाइनमेंट में। ओके, सो दिस इज द बैलेंस मॉड्यूलेटर एंड वी कैन जनरेट डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर टू द बैलेंस मॉड्यूलेटर। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं, एक और देख लेते हैं। नाउ हियर इज अनदर टाइप व्हिच वी कैन यूज टू जनरेट, यहाँ पे ऑलरेडी लिखा होगा कौन सा, डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, ठीक है। सो दो हमने सर्किट्स पढ़े हैं कन्वेंशनल एएम के लिए और दो सर्किट्स हम देख रहे हैं डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर के लिए, ठीक है। पहले वाला हमने देख लिया बैलेंस मॉड्यूलेटर वाला, और दूसरा रिंग मॉड्यूलेटर जो है वो अभी हम देखने जा रहे हैं कि किस पे काम करेगा। अच्छा जी, अब यहाँ पे आपके पास एक ब्रिज सर्किट है, आपके पास दो डायोड्स इस डायरेक्शन में और दो इस डायरेक्शन में लगे, विच मीन्स दैट एट एनी टाइम द टू डायोड्स आर गोइंग टू बी फॉरवर्ड बायस एंड द अदर टू आर गोइंग टू बी रिवर्स बायस, एंड इन द नेक्स्ट नेगेटिव साइकिल द अदर टू आर गोइंग टू बी विच आर रिवर्स बायस आर गोइंग टू बी फॉरवर्ड बायस, और जो पहले फॉरवर्ड बायस थे वो रिवर्स बायस हो जाएंगे, जिस तरह एक ब्रिज सर्किट नॉर्मली ऑपरेट करता है उसी तरीके से। तो वट वी कैन नीड टू लुक एट इज कि ये मेरे पास स्क्वायर वेव कैरियर है, उसकी फ्रिक्वेंसी जो है वो एफ सी है, एंड देन दिस इज माई ब्रिज सर्किट, और उसके बाद मेरे पास मैसेज सिग्नल यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, देन देयर इज एन आइसोलेशन प्रोवाइडेड थ्रू ट्रांसफार्मर, देयर इज एन आइसोलेशन प्रोवाइडेड एट द आउटपुट थ्रू ट्रांसफार्मर एज वेल, एंड दिस इज द वी आउट। सो इफ यू वांट टू मार्क देम यू कैन मार्क दिस वन एज डी वन एंड डी वन डैश, and I can mark this as D2 and D2 dash. अच्छा, अब square wave waveform आपके पास किस तरह की चीज आएगी, square wave waveform जिस तरह की बनती है उसी तरह की बनाएंगे हम। So let me draw a square waveform. ओके, सो दिस इज द स्क्वायर वेवफॉर्म, और यहाँ पे हम कह देते हैं कि दिस इज द टीपी, दिस इज टाइम पीरियड, दिस इज जीरो एंड देन दिस इज वन एंड दिस इज माइनस वन, और इसी तरीके से यहाँ पे हम कह देते हैं कि ये एक टाइम पीरियड है, ठीक है। नाउ इफ आई लुक एट द डायग्राम, जो कि बेसिकली डिवाइसेस एंड सर्किट्स की चीज है आपके पास, तो दिस इज माई स्क्वायर वेवफॉर्म। सो व्हाट इज गोइंग टू हैपन इज के डिपेंडिंग अपॉन द साइकिल, यहाँ पे आपके पास पोलैरिटी या तो प्लस माइनस होगी, या फिर दूसरे केस में आगे पास पोलैरिटी माइनस प्लस की फॉर्म में आना शुरू होगी, ठीक है। दैट इज हाउ द दिस इज गोइंग टू ऑपरेट। अब व्हेन द वैल्यू ऑफ सी टी दिस पर्टिकुलर वे फॉर्म जो कि यहाँ पे है, इसको मैं कह देता हूँ सी टी कह रहा हूँ, इसको कैरियर वे फॉर्म कह रहा हूँ इसको यहाँ पे। अच्छा, नाउ इफ सी टी इज ग्रेटर देन जीरो, विच मीन्स के ये वाला द वैल्यू ऑफ सी टी इज वन, इसकी बात कर रहा हूँ, सी टी इज ग्रेटर देन जीरो, सो वी व्हाट गोइंग टू हैपन इज दैट द पॉजिटिव डी वन एंड डी वन डैश डायोड्स आर गोइंग टू बी फॉरवर्ड बायस, ठीक है। ये डी वन और डी वन डैश जो है आपके पास, दीज आर गोइंग टू बी फॉरवर्ड बायस एंड डी टू डैश आर गोइंग टू बी रिवर्स बायस, और एम टी जो आपका मैसेज सिग्नल है दैट इज सिंपली गोइंग टू बी मल्टीप्लाइड विद दी वन। नाउ इफ द केस इज दैट द कैरियर सी टी, जिसको हम ये वेवफॉर्म स्क्वायर वेवफॉर्म को मैं कैरियर कह रहा हूँ, इफ दिस इज लेस देन जीरो
then the d2 and d2 dash are going to be the forward biased, and d1 and d1 dash are going to be reverse biased. And in this case, message signal is going to be multiplied with -1. ठीक है, message signal is going to be multiplied with the -1. क्यों? क्योंकि यहाँ पे polarity उल्टी होगी इसकी, message signal की. आपकी current की direction आप लोग draw करके देख लीजिएगा. मसलन अगर plus minus रखता हूँ, तो ये यहाँ पे plus आएगा और यहाँ पे plus आएगा, and these two are going to be forward biased. और जब मैं इसका path बनाऊँगा, तो मेरे पास जो output है, वहाँ पे ये polarity आएगी plus minus. दूसरे केस में अगर मैं नेगेटिव की बात करता हूँ, ये इस साइकिल की बात करता हूँ, तो मेरे पास D2 और D2 डैश फॉरवर्ड बायस्ड होंगे, लेकिन जो पोलैरिटीज यहाँ पे आएंगी वो माइनस प्लस होंगी, व्हिच मींस दैट माय मैसेज सिग्नल इज गोइंग टू बी मल्टीप्लाइड विद द -1. तो ये सिंपल ब्रिज सर्किट है आपके पास, जो कि हमने डिवाइसेस एंड सर्किट्स में देखा हुआ है. अच्छा, नाउ इफ आई ड्रॉ द वी नॉट टी, मेरे पास वी नॉट टी किस तरह की आएगी? वी नॉट टी क्या है देख लेते हैं. इसकी बात कर रहा हूँ, वी आउट की बात कर रहा हूँ. So V naught is simply going to be equal to message signal MT multiplied with the carrier signal, which is C of T यहाँ पे बना हुआ है. अब इसी तरीके से अगर मैं इसकी भी Fourier series representation लिखूं, और Fourier series representation लिखने के बाद उसी तरीके से इनको multiply करवाऊँ MT से, और इसको pass करूँ एक band pass filter में से, तो बेटा जी जो term मेरे पास बच जाएगी, मैं डायरेक्टली वो लिख रहा हूँ, दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू 4MT डिवाइडेड बाय पाई cos 2π FCT. दैट इज द टर्म व्हिच आई एम गोइंग टू बी लेफ्ट विद. क्या किया है कि कैरियर की सीटी की फोरियर सीरीज रिप्रेजेंटेशन लिखी, उसके बाद इसको एमटी से मल्टीप्लाई करवाया, और उसके बाद इसको पास किया बैंड पास फिल्टर में से, जितना हम कर, और जब आप पास करेंगे तो दिस इज द टर्म यू आर गोइंग टू बी लेफ्ट विद, एंड दिस इज बेसिकली यू ऑफ टी, एंड दिस इज डीएसपी सप्रेस्ड कैरियर. ये डीएसपी सप्रेस्ड कैरियर है. 4/5 इज द कांस्टेंट, जो कि एम्पलीट्यूड भी हो सकता है, मैसेज सिग्नल और cos 2π आपस में मल्टीप्लाई हो. नाउ दिस इज अनदर वे इन विच यू कैन यूज टू जनरेट द डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर मॉड्यूलेटर सर्किट. तो अभी हमने रिंग मॉड्यूलेटर और बैलेंस मॉड्यूलेटर पड़े हैं डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर के लिए. ये याद रखिएगा, एक रिंग मॉड्यूलेटर सर्किट पड़ा है और एक बैलेंस मॉड्यूलेटर सर्किट पड़ा है. ये पढ़े हमने डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर के लिए, और उसके बाद हमने दो सर्किट्स पढ़े हैं जो कि थे, एक है आपके पास सिंपल स्विचिंग मॉड्यूलेटर के नाम से, और दूसरा था आपके पास सिंपल AM मॉड्यूलेटर के नाम से, जो कि हमने पढ़े हैं कन्वेंशनल AM के लिए, जो कि हमने पढ़े हैं कन्वेंशनल एएम के लिए. तो दीज आर दी मॉड्यूलेटर सर्किट्स जिनके थ्रू यूज करते हुए अगर हम हार्डवेयर की बात करें, तो इन दिस सिंपल वे यू कैन एक्चुअली यूज दी सर्किट टू जनरेट दी डिफरेंट मॉड्यूलेशन स्कीम. अच्छा, कोई बंदे ने किसी ने मुझसे यही पूछा कि सर दो स्कीम्स और भी है, प्रेस्टीजियल साइड बैंड भी है और सिंगल साइड बैंड भी है, उनके सर्किट्स कहाँ हैं वो, या वो हमने क्यों नहीं पढ़े? तो इसका क्या जवाब होगा भाई? हाँ भाई, इसका क्या जवाब होगा? मैंने आप लोगों के सामने सिंगल साइड बैंड या वेस्टिजियल मॉड्यूलेटर के सर्किट क्यों नहीं ड्रॉ किए? चलो ये हम पेपर में पूछ लेंगे, कोई टेंशन नहीं है, वहां पे पूछेंगे ताकि आप लोग पेपर में बैठ सके. जी बेटा जी. सर ये जो सर्किट हमने ड्रॉ किया, अगर इनके आगे हम फिल्टर लगा ले अकॉर्डिंगली हमें जो भी चाहिए वेवफॉर्म, तो हमें वो भी मिल जाएंगे, इस वजह से नहीं ड्रॉ किया शायद? वेरी गुड, यही इसका आंसर है, ठीक है, और यही इसकी जस्टिफिकेशन है कि जिसके आगे सिर्फ आपने फिल्टर लगाने हैं जो कि एक एक बैंड को रिमूव करें, क्योंकि ये दोनों स्कीम्स जो आपने पढ़ी हैं उनमें दोनों बैंड हैं, डबल साइड बैंड हैं, ठीक है. आपने बेटर इसके आगे सिर्फ एक एक फिल्टर लगाना है जो कि एक एक बैंड को रिमूव करें, इस वजह से हमने और कोई सर्किट बना जरूरत ही नहीं. हमें सिर्फ ये पता होना चाहिए था कि कन्वेंशनल किस तरह जनरेट कर सकता हूँ और डीएसबी किस तरह जनरेट कर सकता हूँ, क्योंकि उसके बाद डीएसबी से मैं वेस्टिजियल और सिंगल साइड बैंड दोनों को जनरेट कर सकता हूँ. सो वेरी गुड, शाबाश, ठीक है. अच्छा ओके जी, अब क्या है, ओके
अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं डी मॉडुलेटर्स को, जो कि हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। डी मॉडुलेटर्स जो है हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, लेकिन चले एक कुछ भी देख लेते हैं। तो पहला डी मॉडुलेटर सर्किट यहाँ पे इनवेलप डिटेक्टर बना हुआ। कोई मुझे बताएगा कि इनवेलप डिटेक्टर कौन सी मॉडुलेशन स्कीम को डी मॉडुलेशन के लिए यूज होता था? बेटा जी डीएसपी एससी को हम डी मॉडुलेट करते हैं इनवेलप डिटेक्टर से। हाँ भाई, इनवेलप डिटेक्टर यूज करके कौन सी मॉडुलेशन स्कीम जो है उसको डी मॉडुलेट किया जा सकता है? तो मतलब है आप लोग कौन सी डीएसपी लार्ज कैरियर सर? डीएसपी लार्ज कैरियर, वेरी गुड। डीएसपी लार्ज कैरियर जिसको हम कन्वेंशनल भी कहते हैं, कन्वेंशनल एएम को या डीएसपी लार्ज कैरियर एएम को हम डी मॉडुलेट कर सकते हैं बाय यूजिंग एन इनवेलप डिटेक्टर। अच्छा क्यों कर सकते हैं भाई, आपको बंदा ये भी बता दे क्यों कर सकते हैं इनवेलप डिटेक्टर से उसको डी मॉडुलेट? उसमें डीसी ब्लॉकर वगैरह भी होता है इस वजह से, यानी कि उसमें डीसी टर्म होती है उसको ब्लॉक करना होता है। अच्छा तो डीसी टर्म आपके ख्याल से डीएसपी सप्रेस करके में नहीं हो सकती बेटा जी, उसमें भी हो सकती है। और कोई एक पॉइंट है क्रिटिकल जो आप लोग मिस कर रहे हो, जो कि मैंने आप लोगों को आप बताया भी था कि क्यों हम इनवेलप डिटेक्टर के थ्रू बेसिकली अपने मैसेज सिग्नल को रिकवर कर सकते हैं कन्वेंशनल में से? क्या रीजन सर? इसका एम्पलीट्यूड जो है वो जो उसका हमें पता नहीं होता, क्योंकि और ना ही इसमें हमारे पास जो है नेगेटिव में जो होती है वेव फॉर्म होती है, सो यस इनवेलप का हमें पता ही नहीं होता इसका, क्योंकि एससी जो होती है डीएसबी एससी उसमें हमें इनवेलप को इनवेलप का पता होता है। हाँ भाई, कोई और सजेशन किसी की है तो वो भी दे दे, फिर हम देखते हैं। अच्छा चलो कोई बात नहीं, लेट्स से दिस इज माय मैसेज सिग्नल। मेरा मैसेज सिग्नल जो है हजरात वो है, अल्लाह आप सबका भला करे, ये मेरा मैसेज सिग्नल है, ठीक है, दिस इज माय मैसेज। और इसकी पीक मैं दे देता हूँ आपको, चलो मैं पीक भी दे देता हूँ, ये टू है, ये माइनस। अच्छा जी, जरा तमाम लोग काइंडली ड्रॉ करेंगे यू डी एस बी प्रेस्ट कैरियर मॉडुलेटेड सिग्नल। तमाम लोग अपने पास UDSB-SC प्रेस्ट कैरियर मॉडुलेटेड सिग्नल जिस तरह का बनेगा, टाइम डोमेन की बात कर रहा हूँ, वो अपने पास तमाम लोग ड्रॉ करें। शाबाश, जल्दी से। हाँ भाई, किया किसी ने ड्रॉ तो बताएं क्या किया ड्रॉ पे? सर यही सिग्नल बना के इसका इन्वर्ट बना लेंगे, उसके बीच में कैरियर फिल कर देंगे। तब ठीक हो, एक मिनट बना लेते हैं, हम इस तरह करते हैं कि इसी सिग्नल को ड्रॉ करते हैं, डॉट्स ड्रॉ करो। डॉट का मतलब ये है कि ये पार्ट नहीं है सिग्नल का, लेकिन अपनी उसके लिए ईज के लिए इसी तरीके से यहाँ पे इसको इन्वर्ट कर लो। और ये
अच्छा जी, अब इसके अंदर मुझे कैरियर भरना है तो मैं कैरियर भरता हूँ। और यहाँ से उल्टा शुरू होगा। ठीक हो गया क्या? आदिल, आदिल है हमारे दरमियान इस टाइम पे कि नहीं? मोहम्मद आदिल, आदिल बेटा आप हैं इस टाइम पे क्लास के अंदर मौजूद कि नहीं है? कह रहे हैं थोड़ी देर बाद तुम्हारा ट्राई करते हैं। अच्छा चले ओके। इधर के आप थोड़ा सा म्यूजिक का तड़का लग गया, चले थोड़ा सा दिमाग आप लोग फ्रेश हो। अच्छा ये मैसेज सिग्नल है, ये डबल साइड पर सप्रेस कैरियर वेवफॉर्म मैंने बनाई, ठीक हो गया। अच्छा जरा आप एक काम करो, तमाम लोग मेहरबानी करो कि इसके ऊपर अगर मैं एनवेलप डिटेक्टर लगाता हूँ तो जो आउटपुट आएगी आप लोगों के पास वो अपने पास ड्रॉ करो। लेट्स से कि मैं कहता हूँ जी इसको हमने डी मॉडुलेट करना है एनवेलप डिटेक्टर के थ्रू, जरा करो इसके आगे अगर इसी वेव फॉर्म को मैं एनवेलप डिटेक्टर में से पास करूँ तो जो मेरे पास आउटपुट वेव फॉर्म आएगी वो तमाम लोग ड्रॉ करके दिखाएंगे मुझे। सर उसमें सबसे पहले हाफ वेव रेक्टिफायर लगेगा ना, उससे हाँ। डीसी वो नेगेटिव जो है वो खत्म हो जाएगी, खत्म हो जाएगी ठीक है। उसके बाद डीसी ब्रेकर चल फिल्टर लग जाएगा। इसकी वेवफॉर्म किस तरह की बनेगी वो ड्रॉ कर लो अपने पास। चलो ये मैं ड्रॉ कर रहा हूँ कुछ इस तरह की चीज, थोड़े से रिपल्स दिखा रहा हूँ कि पता लगेगा यार मैंने पता है फिल्टर का की हो सकता है मसला। ये चीज आ गई इसी तरीके से, ये तो मैं ब्लैक से ड्रॉ करूँ बेटा जी, ये दिस शुड बी योर आउटपुट वेवफॉर्म। अगर तो किसी को एनवेलप डिटेक्टर कि वो ईडीसी में सोता नहीं रहा तो उसको पता होगा कि एनवेलप डिटेक्टर की आउटपुट इस तरह की आएगी, नेगेटिव साइकिल सारे खत्म होंगे पहले डायोड की वजह से, उसके बाद आरसी फिल्टर लगा होगा और आरसी फिल्टर की डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू इस तरीके से आपके पास ये चीज आएगी। अच्छा तो भाई साहब ये आपका मैसेज सिग्नल है, हाँ भाई ये मैसेज सिग्नल है आपका जो मैंने ब्लैक में बनाया है? नो सर नहीं है। अच्छा तो फिर एक काम करो ना कि जरा यूडीएसबी लार्ज कैरियर मॉड्यूलेटेड सिग्नल ड्रॉ करो जहां पे तुम सारे फंसे हो आके। अब एक काम करो कि जल्दी से बुक नहीं ना खोलते हो तो फिर यही होगा, और अगर ऐसा सवाल आ गया पेपर में तो फिर तो बिल्कुल ही अल्लाह हाफिज़ है। यूडीएसबी लार्ज कैरियर मॉड्यूलेटेड सिग्नल की बात कर रहा हूँ, यूडीएसबी लार्ज कैरियर मॉड्यूलेटेड सिग्नल बेटा जी तमाम लोग अपने पास जरा ड्रॉ कर लें। ए की वैल्यू भी दे देता हूँ, ए की वैल्यू लेट्स सपोज द वैल्यू ऑफ ए इज 0.999, बिल्कुल वन के करीब है। चलो शाबाश ड्रॉ करो। कोई बंदा ड्रॉ करवाएगा शाबाश। सर वन प्लस ए एम ऑफ टी बनेगा ना तो जो सिग्नल है वो सर आएगा ऑलमोस्ट जीरो से लेकर 0.999 तक। दोबारा सोचो नो सर, सर 0.1 से लेके 1.9 तक। यस सर फिर सोच लो एक दफा। सर 0.1 से लेके 1.1 तक आएगा।
कोई टेंशन नहीं है, ये वैल्यू अगर इसकी वजह से कंफ्यूज हो। अच्छा पहला स्टेप बताए मुझे कोई बंदा कि सबसे पहले क्या करना होता है इसमें, ऐसे सिग्नल को क्या करना की जरूरत है? सर सबसे पहले नॉर्मलाइज करेंगे, मैक्सिमम वैल्यू से डिवाइड करेंगे। ठीक है इसको नॉर्मलाइज करते हैं, इसको अगर नॉर्मलाइज करूंगा तो ये 1 पे आ जाएगा और ये माइनस 1 पे आ जाएगा। ठीक है अच्छा उसके बाद क्या करते हैं, इसको ए से मल्टीप्लाई करवा देते हैं जो कि नियरली 0.999 है। ठीक है थोड़ा सा फर्क पड़ जाएगा। अच्छा और उसके बाद क्या करते हैं, ये मैंने यहाँ तक बनानी थी बेसिकली, लेकिन चलो कोई आगे भी बना दी थोड़ी सी, बेटा जी ये चीज आ गई। अब ये जो है ये तकरीबन जो भी आप लोग बता रहे हैं वो ठीक बता रहे हैं, और ये जो पॉइंट है आपके पास ये 1.999 पे आ जाएगा तकरीबन। तो आई एम नॉट कंसर्न्ड अबाउट कि ये पॉइंट और ये पॉइंट किस पे है, द पॉइंट इज कि ये आपके पास 1 प्लस ए एम एन टी है, दिस इज योर 1 प्लस ए एम एन टी। चलो अब मॉड्यूलेटेड सिग्नल बनाओ जल्दी से, क्या वश पूरा काम करो, मॉड्यूलेटेड सिग्नल बनाओ। ये तो अभी आपने 1 प्लस ए एम एन टी ड्रॉ करवाया है मुझे, व्हाट आई एम आस्किंग इज द मॉड्यूलेटेड सिग्नल यूडीएसपी लार्ज कैरियर, वो किस तरह बनाएंगे बताया कोई बंदा? सर इसको इनवर्ट कर देंगे और इसके अंदर कैरियर फिल कर देंगे। वेरी गुड, ये आ गया इस तरीके से, ये डॉट से सेट आ रहा हो ताकि किसी को ये कंफ्यूजन ना हो कि ये सिग्नल का हिस्सा है। इसी तरीके से वापस लाओ इसको, एनवेलप बनाओ। अब क्या करो इसके अंदर कॉज को फिल करो, बेटा ये जो मैंने ग्रीन सिग्नल बनाया है जो कि वेवफॉर्म है, दिस इज योर डबल साइड बैंड लार्ज कैरियर और कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन स्कीम। अच्छा अब जल्दी से तमाम लोग इस वेवफॉर्म को जो ग्रीन वाली वेवफॉर्म है इसको पास करो एक एनवेलप डिटेक्टर में से, और उसके बाद एक डीसी ब्लॉकर में से, और जो आउटपुट वेवफॉर्म आती है अब वो बनाओ अपने पास। शाबाश, अगर मैं इसको पास करूंगा तो पहली बात तो ये है कि ये जो मैं ब्लैक बना रहा हूँ दिस विल बी माय वेवफॉर्म, ये ब्लैक वाली मेरी वेवफॉर्म होगी। ठीक है और उसके बाद अगर मैं इसको डीसी ब्लॉकर में से पास करूँ तो इसमें ये डीसी लेवल है, दिस इज द डीसी लेवल इन दिस वन, ये कॉन्स्टेंट एक डीसी लेवल है। तो बेटा जी जब आप इसको डीसी ब्लॉकर में से पास करोगे तो मेरे पास जो आउटपुट वेवफॉर्म आएगी वो आएगी ये चीज, ये पूरा ये जो लेवल है इसको आप शिफ्ट करोगे नीचे जीरो पे, तो दिस इज योर गोइंग टू बी द रिकवर्ड वेवफॉर्म जो कि आपका मैसेज सिग्नल है। यहाँ पे आपके पास अब क्या दोनों में क्या फर्क है, या वाई बाय यूजिंग एन एनवेलप डिटेक्टर आई कैन डीमॉड्यूलेट द कन्वेंशनल एएमएस बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर फैक्टर कि उसमें मैसेज सिग्नल नॉर्मलाइज्ड होता है और पूरे का पूरा मैसेज सिग्नल जीरो से ऊपर शिफ्ट हो चुका होता है। ये देखो ये पूरा मैसेज सिग्नल मैंने बेसिकली शिफ्ट किया है जीरो से अबव, तो दैट वुड इंश्योर कि मेरे पास जो एनवेलप डिटेक्टर के बाद आउटपुट है वो रिकवर की जा सकती है। यहाँ पे आपका मैसेज सिग्नल जो था वो जीरो से ऊपर शिफ्ट नहीं है डीएसपीएससी में, सो आई कैन नेवर रिकवर दिस सिग्नल फ्रॉम बाय सिंपली यूजिंग द एनवेलप डिटेक्टर। तो ये चीज थी, ये रीजन थी जो कि अभी आप लोगों से मैं पूछ रहा था बार बार, इनवेलप डिटेक्टर को यूज करते हुए वाई आई कैन रिकवर ओनली कन्वेंशनल ए एम। सो द आंसर टू दैट इज दैट द मैसेज सिग्नल इन कन्वेंशनल ए एम इज अबव जीरो, ठीक है होल मैसेज सिग्नल इज अबव जीरो, सो बाई यूजिंग अ सिंपल इनवेलप डिटेक्टर यू कैन रिकवर योर मैसेज सिग्नल।
अच्छा तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे थोड़ा सा, ये जो लिखी हुई है कहानी लार्ज आरसी और स्मॉल आरसी क्या। अच्छा एक आरसी फिल्टर यूज हो रहा है भाई, बिल्कुल हो रहा है, आरसी फिल्टर यूज हो रहा है। यहाँ पे उसने दो वेव फॉर्म्स आपके सामने बनाई हैं, डिपेंडिंग अपॉन दी टॉ, शायद इसको टॉ से भी कहते थे, टाइम कॉन्स्टेंट से कहते थे। तो डिपेंडिंग अपॉन दी आरसी फिल्टर कंपोनेंट वैल्यूज ऑफ रेजिस्टेंस एंड कैपेसिटर, दैट वुड बेसिकली डिसाइड कि आपके पास डीके जो होना है वो क्विकली होना है या वो स्लोली डीके है। बेटर यहाँ पे दो वैल्यूज है आपके, दो कर्व्स उसने ड्रॉ किए हैं, ठीक है। पहले वाला जो है वो कहता है वी हैव लार्ज आर सी, लार्ज आर सी, और सेकेंड वाला जो फिल्टर है उसमें वो बात कर रहा है दैट वी हैव स्मॉल आर सी। लार्ज आर सी वैल्यूज स्मॉल आर सी, ठीक हो गया। सो ऊपर वाली वे फॉर्म में लार्ज आर सी वैल्यूज है, नीचे वाली वे फॉर्म में स्मॉल आर सी वैल्यूज है, ठीक है, रेजिस्टेंस और आर सी। सो इस वजह से इसका डीके जो है वो क्विकली है। अच्छा कोई बंदा मुझे ये बताएगा कि आर सी फिल्टर जो है कौन सी टाइप का फिल्टर है, लो पास फिल्टर है, बैंड पास फिल्टर है या हाई पास फिल्टर है? Anyone, RC filter कौन सी टाइप का फिल्टर? हाँ भाई, ये डिवाइसेस एंड सर्किट्स में सर इसकी जो है जब हाई फ्रीक्वेंसी हो तो कैपेसिटेंस की इंपीडेंस कम होती है, और अगर लो फ्रीक्वेंसी हो तो इस कैपेसिटेंस की इंपीडेंस ज्यादा होगी। तो मैं हाई पास फिल्टर यानी कि हाई फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट को अलो करेगा। बेटा आई एम नॉट आस्किंग अबाउट द कैपेसिटर इटसेल्फ, मैं कैपेसिटर का बिहेवियर नहीं पूछ रहा हूं, व्हाट आई एम आस्किंग अबाउट इज द आरसी फिल्टर, रेजिस्टर और कैपेसिटर दोनों को मिला के। अब आरसी फिल्टर की आउटपुट किस तरह की होती है वो आपके सामने यहां पे ऑलरेडी ड्रॉन है, ठीक है, दोनों केसेस के लिए, एक लार्ज आरसी के लिए और स्मॉल आरसी के लिए ड्रॉन है। सो नाउ द क्वेश्चन इज कि RC फिल्टर इटसेल्फ जो है वो एक लो पास फिल्टर है, हाई पास फिल्टर है या बैंड पास फिल्टर है, आपके ख्याल से क्या है? सर हाई पास फिल्टर होगा, हाई पास फिल्टर, लो पास फिल्टर। अच्छा चलो, जो लो पास कह रहा है वो भी रीजन बताया, जो हाई पास कह रहा है वो भी रीजन बताया। अगर इस वे फॉर्म को मैं देखता हूं सर, अगर सर क्योंकि कैपेसिटेंस की जो है ना इंपीडेंस हाई, जब फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी तो इंपीडेंस कम हो जाएगी ना। बेटा देखो, यू कैन लुक एट द कैपेसिटेंस अलोन, देयर इज अ रेजिस्टेंस इन्वॉल्वड विद दैट एज वेल, इजंट इट? यस सर। सो यू हैव टू लुक एट द बिहेवियर ऑफ बोथ, दैट इज व्हाई आई एम नॉट आस्किंग कैपेसिटर किस तरह का फिल्टर है, ठीक है। मैं ये नहीं पूछ रहा आपसे कि कैपेसिटर किस तरह का फिल्टर है, आई एम आस्किंग कि आरसी फिल्टर जो है वो किस तरह बिहेव करता है, जिस तरह वो बिहेव करता है वो लो पास उसका बिहेवियर है, हाई पास है या उसका बैंड पास बिहेवियर। थोड़ी देर के लिए मैं बैंड पास को निकाल देता हूँ, मैं सिर्फ लो पास और हाई पास आपसे पूछ लेता हूँ, ये लो पास फिल्टर है आरसी या हाई पास फिल्टर है? अच्छा अब इसको चेक करने का एक आसान सा हल आपके सामने, उसने वेव फॉर्म ड्रॉ की हुई है, चलो मैं इस तरफ पूछता हूँ फिर। जी बेटा जी, सर लो पास है वो फ्रिक्वेंसी जो होती है हाई फ्रिक्वेंसी को पास नहीं करता सर, अगर लार्ज आरसी है तो वो मतलब इनवेलप स्ट्रेट जा रहा है, लेकिन जो स्मॉल आरसी है उसमें वो जो लार्ज फ्रीक्वेंसीज है उनके ऊपर से जा रहा है, तो आई थिंक ये हाई पास फिल्टर होगा। ओके अच्छा जी, और सर ये शायद वैल्यूज पे डिपेंड करता है आर और सी की। ओके जो फर्स्ट वाली लार्ज आरसी वैल्यू है उसमें हाई फ्रीक्वेंसीज को पास कर रहा है, लो फ्रीक्वेंसीज को नहीं कर रहा, तो मेरी अच्छा चलो आप हूँ सारे मैनू एक गल दसो जी, मैं समझ नहीं आ रही कि तुम क्यों मैं फड़ नहीं पा रहे, ये आउटपुट ड्रॉ है आरसी फिल्टर की, ऐसा ही है यहाँ तक तो सारे एग्रीड है ना, ये आउटपुट है आरसी फिल्टर की, और दूसरी आउटपुट जिसके ऊपर वो जिससे वो निकाल रहा जो इनपुट है उसकी वो ये वेव फॉर्म है जो अंदर है। अब कोई अल्लाह का बंदा पहले मुझे ये बता दे कि जो मैंने लाल वेव फॉर्म ड्रॉ की है इसमें फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट ज्यादा है या ये जो अंदर ये फिर रही है फिरकी की तरह इसमें फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट ज्यादा है, इन दोनों में से किसकी फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट ज्यादा है? पहले वो इन्वेलप में फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट कम है सर,
तो इनवेलप में फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट कम है और इनवेलप किसकी आउटपुट है, आरसी फिल्टर की आउटपुट है। तो आरसी फिल्टर कौन सा फिर फिल्टर हुआ यार, लो पास हुआ कि हाई पास हुआ? दो पास फिल्टर है यार, ध्यान करो करके। भाई ये देखो कि आपके पास ये वेवफॉर्म को देख लो, छोड़ दो आर किस तरह बिहेव करता है, सी किस तरह बिहेव करता है, वेवफॉर्म देख के तो बता सकते हो ना यार, इतना तो मुझे बता सकते हो ना कि यार इन दोनों में से किस में हाई फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, ये तो मुझे बता सकते हो ना कि इसमें हाई फ्रीक्वेंसी ज्यादा है या इसमें हाई फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। और यार ऑब्वियसली जिसमें वेरिएशन ज्यादा है टाइम डोमेन में देख लो, जिसके अंदर ज्यादा ऑल्टरेशन वेरिएशन है उसमें फ्रीक्वेंसी ज्यादा मौजूद है यार, ठीक है। तो अब ये देखो, ये आउटपुट है आपके पास आरसी फिल्टर, इनपुट ये है। अगर मैं इन दोनों को देखूं तो बेटा जी इसमें वेरिएशन ज्यादा है, इसमें वेरिएशन कम है, विच मीन्स पहली बात तो ये कि आरसी फिल्टर एक लो पास फिल्टर है, ठीक है, ये लो फ्रीक्वेंसी को पास करता है, हाई फ्रीक्वेंसी को कम करता है। इवन इन दिस केस मेरे पास जो आउटपुट है आरसी की वो कुछ इस तरह की है, ठीक है, दिस इज द आउटपुट एंड द ओरिजिनल सिग्नल वेरिएशन इज दिस वन। इवन इन दिस केस द आरसी फिल्टर इज स्टिल अ लो पास फिल्टर, क्यों? क्योंकि जो इनपुट है उसमें तो वेरिएशन बहुत ज्यादा है और आउटपुट की वेरिएशन को वो लिमिट कर रहा है, बट द थिंग इज कि यहाँ पे आपके पास कुछ फ्रीक्वेंसी ज्यादा पास कर रही हैं और यहाँ पे आपके पास फ्रीक्वेंसी कम पास कर रही हैं। अब अगर अभी तक किसी को इस चीज में कंफ्यूजन है कि ये लो पास फिल्टर किस तरह, तो वो मेरे से पूछ ले, क्योंकि इसके बाद फिर मैं एक सवाल और पूछूंगा। ये कंफ्यूजन तो नहीं है, ये सबको क्लियर है कि आरसी फिल्टर को मैं लो पास फिल्टर क्यों कह रहा हूँ? और यू कैन लुक एट दी वेवफॉर्म आउटपुट्स यार, ठीक है, वहां से आप लोग देख के बता सकते हैं। ओके गाइस, नाउ हियर इज अनदर क्वेश्चन। आपके सामने दो वेवफॉर्म्स ड्रॉन है, एक है लार्ज आरसी, एक है स्मॉल आरसी की, और ये दोनों लो पास फिल्टर हैं। मुझे अब आप ये बताएंगे, ये भी लो पास फिल्टर है, ये भी लो पास फिल्टर है, मुझे आप ये बताएंगे इन दोनों लो पास फिल्टर में से किसकी बैंडविड्थ ज्यादा है, इन दोनों लो पास फिल्टर में से किसकी बैंडविड्थ जो है वो ज्यादा है? स्मॉल वैल्यूज ऑफ आरसी। वेरी गुड, क्यों बताओ? सर क्योंकि हमें आउटपुट से नजर आ रहा है कि वो सारी वैल्यू मतलब सारी फ्रीक्वेंसी सारी टाइम की सारी वैल्यूज पे कंसीडर कर रहा है उसे, लेकिन अगर ऊपर वाले देखे तो वो दरमियान वाली वैल्यूज को नेगलेक्ट कर रहा है। ओके, दैट वुड बी वन आंसर। द अदर आंसर कुड बी के देखो, हमने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि इसमें फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, इस वक्त ये जो स्मॉल आरसी वैल्यूज है इसमें फ्रीक्वेंसी वेरिएशन ज्यादा है एज कंपेयर टू दिस वन। वेरिएशन मतलब ये है दैट इट्स पासिंग मोर फ्रीक्वेंसीज, When I say it's passing more frequencies, that means कि उसकी bandwidth ज़्यादा है। So in short, what I can say is कि ये जो filter है, RC filter, ये अगर इस तरह का है, ऊपर वाला RC filter जो है, वो कुछ इस तरह का है। So this is the bandwidth. Bandwidth किसको कह रहे हो? इसको bandwidth कह रहे हो। It passes less number of frequencies, क्योंकि less number of frequencies को pass करता है, इस वजह से इसमें variation कम है। ये चूंकि थोड़ी सी ज़्यादा frequencies को pass कर रहा है, इस वजह से इसमें थोड़ी सी variation ज़्यादा है। हैं दोनों लो पास फिल्टर, तो लार्ज आरसी वैल्यू मींस दैट आई हैव अ लेस बैंडविड्थ, स्मॉल आरसी वैल्यू मींस दैट आई हैव अ मोर बैंडविड्थ इन माय लो पास फिल्टर। तो ये दोनों बातें उसने बुक में लिखी हुई है जिसको एक्सप्लेन करने की जरूरत थी और मैंने यहाँ पे आपके सामने रखी। तो गाइस, दिस इज एन इनवेलप डिटेक्टर। आरसी वैल्यूज किस तरीके से इम्पैक्ट कर सकती हैं, आरसी फिल्टर को लो पास फिल्टर क्यों कहते हैं, और लो आरसी, लार्ज आरसी और स्मॉल आरसी वैल्यूज बैंडविड्थ के साथ किस तरह तो हम करते हैं, रिलेट करते हैं, ये चीजें अब आप लोगों को बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। अच्छा, नाउ लेट्स सी अनदर डीमॉड्यूलेटर सर्किट। यहाँ पे आपके पास डीमॉड्यूलेटर सर्किट है डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर का। अच्छा, डीमॉड्यूलेटर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। देखो, दो तरीके हैं डीमॉड्यूलेशन के। एक तरीका तो ये कि मैं पायलट टोन को साथ सेंड करूं, ठीक है, और वो चीज हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि पायलट टोन आप किस तरीके से सेंड कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि मैं लार्ज कैरियर सेंड करता हूं, जो कि हम कन्वेंशनल में करते हैं, और तीसरा जो है वो ये है कि मैं एक फेस लॉक लूप यूज कर लूं, PLL, जो कि हमारा छठे चैप्टर में जाके आएगा, फेस लॉक लूप यूज कर लूं। फेस लॉक लूप का बेटर ही मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो कैरियर कंपोनेंट को ऑटोमेटिकली एक्सट्रैक्ट करता है, और जो आपके विदाउट इवन इफ आई एम नॉट सेंडिंग अ कैरियर इन्फॉर्मेशन,
PLL circuit will extract the carrier information from the received signal. और यहाँ पे balance modulator है, so that means कि RT इसकी जो output होगी that is going to be simply equal to 2 times RT. Phase lock loop है, तो this is going to extract my carrier 2πfct. So 2 times into RT cos 2πfct is going to be the output at this balance modulator. और उसके पर low pass filter और massive signal recover हो चुका है, which we have already seen. ये circuit हम already देख चुके हैं. फिर यहाँ पे आके पास डीमॉड्यूलेशन ऑफ SSBAM सिग्नल कंटेनिंग अ कैरियर कंपोनेंट, वो ये कह रहा है कि हमने कैरियर कंपोनेंट साथ सेंड किया है, सो अगेन एस्टिमेट कैरियर कंपोनेंट. फिर यहाँ पे कैरियर कंपोनेंट एस्टिमेशन का मतलब है कि इसके बाद मेरे पास cos 2πfct आ जाएगा, ठीक है, और उसके बाद रिसीव सिग्नल जो है उसको बैलेंस मॉड्यूलेटर और cos 2πfct से जब पास करोगे तो ये दोनों मल्टीप्लाई करके स्केल हो जाएंगे 2 से और लो पास फिल्टर m of t. तो डीमॉड्यूलेशन एक्चुअली हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं. डीमॉड्यूलेशन में हमने इक्वेशन भी लिख के देख चुके हैं, उनके स्पेक्ट्रम भी ड्रॉ करके देख चुके हैं, एंड दैट वी हैव ऑलरेडी सीन. तो यहाँ पे सिंपली उसका रिकॉल था क्योंकि हमने मॉड्यूलेटर्स पढ़े, तो डीमॉड्यूलेटर्स के सर्किट भी साथ ही यहाँ पे लिख दिए गए. तो दैट इज व्हाट आई वाज सेइंग कि बैलेंस मॉड्यूलेटर को एक नाम और जो यूज किया जाता है वो मैं लिख दूँ यहाँ पे, वो मिक्सर भी है. बैलेंस मॉड्यूलेटर को मिक्सर भी कहते हैं, ये बुक में मेंशन है लेकिन बुक आप लोग देखते नहीं है, इस वजह से मैंने बता दी. ओके, नाउ वी आर गोइंग टू कम बैक टू अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक व्हिच इज द मल्टीप्लेक्सिंग. हजरात, मल्टीप्लेक्सिंग का मतलब ये है कि वी आर गोइंग टू सेंड मल्टीपल सिग्नल्स थ्रू अ चैनल, ठीक है, एंड वी नीड टू इंश्योर के कोई भी दो सिग्नल्स आपस में इंटरफेयर नहीं करेंगे. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ द मल्टीप्लेक्सिंग. द फर्स्ट वन इज द फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग. पहली जो है वो फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग है ऑफ मल्टीपल सिग्नल, और जो सेकेंड वन होगी दैट इज गोइंग टू बी द क्वाड्रेचर मल्टीप्लेक्सिंग, जो कि हम देखेंगे इसके बाद, क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग. अच्छा, तो पहले ये देख लेते हैं, सर्किट को देखते हैं थोड़ा सा. ये तमाम मेरे मैसेज सिग्नल्स हैं, तो आई हैव अ मैसेज सिग्नल M1T, M2T, MKT, ठीक है, सो आई हैव बेसिकली अ टोटल ऑफ K मैसेज सिग्नल, मेरे पास K मैसेज सिग्नल्स हैं. एवरी मैसेज सिग्नल इज बीइंग पास्ड टू द लो पास फिल्टर. यहाँ पे लो पास फिल्टर आप देख रहे हो, LPF और लो पास फिल्टर. अब लो पास फिल्टर का यहाँ पे मकसद क्या है? लो पास फिल्टर इज सिंपली यूज्ड टू लिमिट द बैंडविड्थ ऑफ द मैसेज सिग्नल टू द W हर्ट्ज. इसका क्या मतलब है? हम ये अज्यूम करेंगे कि हमारे पास जितने मैसेज सिग्नल्स हैं M of T जितने हैं, उनकी बैंडविड्थ जो है लेट्स से दैट इज W हर्ट्ज, सारों की बैंडविड्थ W हर्ट्ज. And that is normally true in the telephone circuits, ठीक है, जो हमारी वॉइस सिग्नल है बात करने की या जो ऑडियो है उसका स्पेक्ट्रम जो है उसकी जो बैंडविड्थ है वो 4 kHz है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, ठीक है. जो मैसेज सिग्नल है, जो ऑडियो सिग्नल है या वॉइस सिग्नल जो मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ बेटा जी, इसकी जो बैंडविड्थ होती है जनरली दैट इज 4 kHz, विच मीन्स कि 0 से लेके 4 kHz तक मेरे पास फ्रिक्वेंसी कंपोनेंट्स होंगे. सो इससे ऊपर भी हो सकती है, मसलन अगर अभी जिस तरह हमें पीछे किसी क्या नाम था यार, स्टूडेंट था आदिल नाम था, जो भी उनकी हमें म्यूजिक की आवाज़ आ रही थी, सो म्यूजिक कंपोनेंट जो है वो 4 kHz से ज़्यादा हो सकते हैं. सो व्हाट वी वांट टू इंश्योर इज कि मेरे पास जितने मैसेज सिग्नल्स हैं उनकी बैंडविड्थ मैं लिमिट कर दूँ टू W हर्ट्ज़. सो W यहाँ पे 4 kHz हो सकता है अगर मैं टेलीफोन नेटवर्क को यूज़ कर रहा हूँ, ताकि अगर कोई भी एक ऐसा मैसेज सिग्नल है जिसमें 4 kHz से ज़्यादा फ्रीक्वेंसीज मौजूद है तो वो ट्रंकेट होके 4 kHz तक लिमिट हो जाए, विच इज सफिशिएंट फॉर द टेलीफोन नेटवर्क. सो लो पास फिल्टर ओवर हियर इज टू सिंपली लिमिट द बैंडविड्थ ऑफ द मैसेज सिग्नल टू W हर्ट्ज, ठीक है, एंड W कुड बी 4, 6 डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी एप्लीकेशन क्या है. अच्छा, उसके बाद आगे यहाँ पे मॉड्यूलेटर, ये है जी फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर ट्रांसमीटर. ये ट्रांसमीटर साइड है सारी आपके पास, दिस इज योर ट्रांसमीटर साइड, और हम यहाँ पे देख रहे हैं फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर. फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर सिंपली प्रोड्यूसेस डिफरेंट
carrier frequencies depending upon the time or type of the amplitude modulation. And this would basically ensure कि आपके पास किसी किस्म की भी interference among the channels ना हो. अभी सुनते जाएं, उसके बाद आप लोगों से diagram बनवाऊंगा and then it would make much more sense. तो यहाँ पे बेटा जी frequency synthesizer है और उसके बाद ये modulators हैं आपके पास. तो जैसे basically mixer circuit, modulator जो है यहाँ पे आपका कोई भी हो सकता है, conventional भी हो सकता है, EM भी हो सकता है, यहाँ कन्वेंशनल होगा या डीएसबी सप्रेस्ड कैरियर होगा. ठीक है, यहाँ कन्वेंशनल होगा यहाँ पे मॉड्यूलेटर या डीएसबी एससी होगा. उसके बाद मॉड्यूलेटेड सिग्नल बना, यहाँ पे एडिशन हो रही है इन सारों की और उसके बाद आपको चैनल में से पास कर रहे हो. चैनल में से पास करने के बाद अगर ये रिसीवर साइड है, रिसीवर साइड में बैंड पास फिल्टर्स लगे हुए हैं जो कि रिकवर करेंगे उस पर्टिकुलर कंपोनेंट को. उसके बाद डी मॉड्यूलेटर्स है और यहाँ पे रिसीवर का फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर है. जो कैरियर फ्रीक्वेंसी यहाँ पे यूज हुई है वही कैरियर फ्रीक्वेंसी यहाँ पे यूज होके डी मॉड्यूलेशन होगी. और उसके बाद लो पास फिल्टर है, उसके बाद लो पास फिल्टर है और उसमें से पास करने के बाद M1T, M2T और MKT रिकवर हो. अच्छा, अब ये पूरा सर्किट आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो. फर्क सिर्फ इतना है कि जो आप लोगों ने सर्किट देखा था वो एक मैसेज सिग्नल के लिए देखा था, M1T के लिए देखा था. लो पास फिल्टर हम यूज नहीं करते थे, डायरेक्ट मॉड्यूलेटर यूज करते थे. यहाँ पे ऑसिलेटर आता था, उसको पास करते थे चैनल में से. यहाँ पे बैंड पास फिल्टर यूज नहीं करते थे, लेकिन डी मॉड्यूलेटर यूज करते थे, ऑसिलेटर यूज करते थे और उसको लो पास में से पास करते थे. तो दिस इज दी फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग ऑफ मल्टीपल सिग्नल्स. चलो अब हम थोड़ा सा इसको सर्किट को ड्रॉ करके देखते हैं कि व्हाट इज मीन्ड बाय दिस. ये जो मैं आपसे कहानी करवा रहा हूँ यहाँ पे, इसका क्या मतलब है एंड हाउ दिस वुड एक्चुअली वर्क. अच्छा जी, हम लेते हैं जी सबसे पहले तीन मैसेज सिग्नल आपके पास. लेट सपोज आई हैव थ्री मैसेज सिग्नल. मेरे पास एक M1T है. अच्छा खैर, so I have M1T, I have M2T and I have M3T. मेरे पास तीन message signals हैं और इनके जो spectrums हैं उनको मैं represent कर रहा हूँ M1F से, M2F से और M3F से. ठीक है, अब मैं spectrums की shapes आप लोगों को दे रहा हूँ. Let's say M1F जो है वो है ये. This is my M1F. ठीक है, और हम कहते हैं कि जी वॉइस सिग्नल्स हैं तो ये 0 से लेके 4 किलोहर्ट्ज़ तक इसका स्पेक्ट्रम है. अच्छा, फिर मैं आप लोगों को दे देता हूँ दूसरा स्पेक्ट्रम. लेट मी गिव यू M2F. M2F भी जो है वो 0 से 4 किलोहर्ट्ज़ तक होगा और हम कह देते हैं कि वो स्पेक्ट्रम कुछ इस तरह का है, जस्ट टू मेक एन एग्जाम्पल. और ये 0 से 4 किलोहर्ट्ज़ तक. फिर हम लेते हैं तीसरा सिग्नल और हम उसका स्पेक्ट्रम ड्रॉ कर लेते हैं आर्बिट्रेरी. और हम उसको कहते हैं कि उसका स्पेक्ट्रम जो है वो कुछ इस तरह की चीज है ताकि हम डिफरेंशिएट कर सके. ठीक हो गया, ये मैंने तीन बेटा जी तीन मैसेज सिग्नल है मेरे पास और उनके स्पेक्ट्रम ये है 0 से 4 किलोहर्ट्ज़, 0 से 4 किलोहर्ट्ज़, 0 से 4 किलोहर्ट्ज़. So my bandwidth is basically W is 4 kilohertz. अच्छा, अब लो पास फिल्टर जो यहाँ पे लगे हुए इनका मकसद ये है बेसिकली कि अगर इन तीनों में से कोई भी मैसेज सिग्नल ऐसा है जिसमें 0 से 4 की बजाय 0 से 5 kilohertz आ रहा है तो बेटा जी आपका लो पास फिल्टर जो है वो इसको लिमिट कर देगा 4 kilohertz के अंदर अंदर. ठीक है, बाकी फ्रिक्वेंसीज को खत्म कर देगा. तो लो पास फिल्टर का यहाँ पे मकसद क्या था, to limit bandwidth of the message signal to W hertz. हमारी एप्लीकेशन में अभी W की वैल्यू 4 kilohertz है, so अगर इन तीनों message signal में से किसी spectrum में भी frequency components 4 kilohertz से ज्यादा होंगे तो उसको वो truncate करेगा और उसको limit करेगा 0 से 4 kilohertz पर. ठीक हो गया, ये आ गया आपके पास तीन spectrum. अच्छा, आप मुझे कोई बंदा let's see उसके बाद क्या है मॉड्यूलेटर्स है और फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर्स है. मुझे तीन कैरियर फ्रीक्वेंसीज चाहिए,
तो मैं आपको पहली कैरियर फ्रीक्वेंसी दे रहा हूँ एफ सी वन, और वो मैं कहता हूँ है 4 किलोहर्ट्ज़। एफ सी वन जो है वो है 4 किलोहर्ट्ज़, और एफ सी वन जो है कैरियर फ्रीक्वेंसी ये यूज हो रही है मॉड्यूलेट करने के लिए किसको, एम वन टी को। एफ सी वन, एफ सी वन जो कि मैं 4 किलोहर्ट्ज़ कह रहा हूँ, ये मॉड्यूलेट करूंगा मैं किसके साथ, इसको यूज करूंगा फॉर मॉड्यूलेटिंग एम वन टी। ठीक हो गया, ओके। अब इससे पहले कि आप सारों का मीटर शॉर्ट हो यहाँ पे और समझ रहे हैं कि वो क्या रहा है, मैं क्विकली एक वो डायग्राम बनाता हूँ जो कि आप लोग इससे टोटली वाकिफ है, और फिर मैं आप लोगों से, यार इस तरह का स्पेक्ट्रम देखते आए हो ना, ये एम वन एफ है, ये फ्रिक्वेंसी है। कोई बंदा, अल्लाह का बंदा, मुझे जल्दी से बताएगा कि डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर का स्पेक्ट्रम किस तरह का बनता था? एनीवन? सर एफसी पे शिफ्ट हो जाता था हमारा जो बैंड, मतलब ये हमारा जो सिग्नल ऐसे आ गया, ऐ पड़े ना ऐसे ऐसे आ गया एफसी से माइनस एफसी। ठीक है, उन पाइजन सेम, ये आपका स्पेक्ट्रम है M1F, ये आपकी कैरियर फ्रीक्वेंसी है। जल्दी से मुझे डबल, और मैं यूज कर रहा हूं डबल साइड बैंड, I am using double side band suppressed carrier. तो इसका स्पेक्ट्रम किस तरह बनेगा? सर ये भी शिफ्ट हो जाएगा, प्लस 4 किलोहर्ट्ज़ और माइनस 4 किलोहर्ट्ज़ पे शिफ्ट हो जाएगा। दोबारा बताओ, ये स्पेक्ट्रम कहाँ पे शिफ्ट करूँ? सर प्लस 4 किलोहर्ट्ज़ और माइनस 4 किलोहर्ट्ज़ पे। ओके, शिफ्ट करता हूँ, ये 4 किलोहर्ट्ज़ आपकी कैरियर फ्रीक्वेंसी है। इसके ऊपर अगर मैं इसको ले आऊं तो मेरा स्पेक्ट्रम जो है वो ये चीज बनेगी, ऐसे ही है, इधर आ जाएगा, ये 0 वाला पॉइंट 4 पे गया, 4 वाला पॉइंट आएगा 8 पे, और माइनस 4 वाला पॉइंट आएगा 0 पे। ठीक है, और इसी तरीके से ये नेगेटिव साइड वाला स्पेक्ट्रम मैं नहीं ड्रॉ कर रहा, मैं सिर्फ पॉजिटिव साइड वाला स्पेक्ट्रम ड्रॉ कर रहा हूँ। ठीक है, सो दिस इज द मॉड्यूलेटेड सिग्नल। एग्रीड जी, यहाँ तक एग्रीड है तमाम लोग कि मेरा मॉड्यूलेटेड सिग्नल ये बनेगा अगर इस मैसेज सिग्नल को मैं एफ सी वन के साथ मॉड्यूलेट करवाऊँ, तो ये मेरे पास डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर मॉड्यूलेटेड सिग्नल बनता है। ओके, अब कोई बंदा मुझे ये बताए दैट व्हाट शुड बी दी एफ सी टू कैरियर फ्रिक्वेंसी टू, एफ सी टू की क्या वैल्यू होनी चाहिए जिसके बाद जब मैं उसको मॉड्यूलेट करवाऊं एम टू टी के साथ तो मेरे पास स्पेक्ट्रम ओवरलैप ना हो, कोई इंटरफेरेंस ना हो, व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ एफ सी टू? 12 किलोहर्ट्ज़। कितनी बेटा? 12 किलोहर्ट्ज़। वेरी गुड, वेरी गुड। लो जी, हमारे कोलीग ने भी ये कहा कि जी एफ सी टू की वैल्यू होनी चाहिए 12 किलोहर्ट्ज़। अगर 12 किलोहर्ट्ज़ होगी तो मेरे पास स्पेक्ट्रम ओवरलैप नहीं होगा। ड्रॉ करें, करें नहीं ड्रॉ, इसको आगे लेके जाए, लेट से 8, तो मैं ये कहता हूँ दिस इज माई 12 किलोहर्ट्ज़। तो ये वाला पॉइंट जाएगा, 0 वाला पॉइंट जाएगा 12 किलोहर्ट्ज़ पे, माइनस 4 वाला पॉइंट जो है वो किस पे जाएगा, 8 के पास, और 4 वाला किस पे जाएगा, 16 के पास। तो अब अगर मैं स्पेक्ट्रम ड्रॉ करूं यहाँ पे तो ये 8 और यहाँ पे 16, तो दिस इज द सेकंड स्पेक्ट्रम। ठीक है, इस जगह पे थोड़ा सा ओवरलैप आ सकता है, लेकिन हम कह रहे हैं कि चलो हमारा एग्जैक्टली मैच नहीं है, या कार्ड बैंड हम डाल सकते हैं रीच में, ये आगे। ओके जी, अब कोई और स्टूडेंट मुझे बताएगा जिसने जवाब दे दिया, बेटा आप नहीं बताएंगी, कि व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ FC3, FC3 जो कि मैसेज सिग्नल 3 के लिए मुझे चाहिए मॉड्यूलेट करने के लिए। 20 किलोहर्ट्ज़। 20 किलोहर्ट्ज़, वेरी गुड, दिस इज गोइंग टू बी द 20 किलोहर्ट्ज़, 30 किलोहर्ट्ज़। तो अब अगर हजरात मैं इसको रखूंगा 20 किलोहर्ट्ज़ के ऊपर, अगर इसकी वो होगी कैरियर फ्रिक्वेंसी, तो मेरा ये स्पेक्ट्रम जो है ये आएगा यहाँ पे, और ये 16 पे रहेगा, और ये रहेगा 24। सो नाउ व्हाट यू आर लुकिंग एट इट, दिस इज योर मॉड्यूलेटेड सिग्नल।
इस मॉड्यूलेटेड सिग्नल में डिफरेंट मैसेज सिग्नल्स हैं और वो एक दूसरे के साथ इंटरफेयर नहीं कर रहे. तो द नेम ऑफ द मल्टीप्लेक्सिंग इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग. मल्टीप्लेक्सिंग इज दैट आई एम गोइंग टू सेंड मल्टीपल मैसेज सिग्नल्स ओवर अ सिंगल चैनल विद इंश्योरिंग दैट देयर इज नो इंटरफेरेंस बिटवीन टू मैसेज सिग्नल्स. सो दैट इज व्हाट इज हैपनिंग ओवर हियर. यहां पे कैरियर फ्रीक्वेंसीज मैंने रखी इस तरीके से कि मेरे पास स्पेक्ट्रम ओवरलैप ना हो, ठीक है. और उसके बाद दिस इज माय मल्टीप्लेक्स सिग्नल, ये मेरे पास फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्स सिग्नल है क्योंकि इसमें मल्टीपल मैसेज सिग्नल्स हैं जो कि एक दूसरे के साथ ओवरलैप इंटरफेयर नहीं कर रहे और आप उनको ट्रांसमिट कर रहे हैं. अच्छा, अब अगर मैं आपसे ये कह दूं कि देयर शुड बी अ गार्ड बैंड. गार्ड बैंड का मतलब ये है कि दो बैंड्स के दरमियान कितनी स्पेस आपने छोड़नी. देयर शुड बी अ गार्ड बैंड ऑफ 2 kHz बिटवीन ईच चैनल और बिटवीन ईच मैसेज सिग्नल. अगर पहली FC1 4 kHz है तो FC2 क्या होगी फिर? 14. वेरी गुड. FC2 इज गोइंग टू बी 14 kHz. Now 14 kHz पर जब आप उसको शिफ्ट करोगे तो इसका मतलब है कि इन दोनों के दरमियान अब स्पेसिंग आएगी. अगर ये आपके पास 8 पे खत्म हो रही है तो अगला स्पेक्ट्रम आपके पास शुरू होगा 10 पे. So this region is going to be called the guard band, जिसको मैं कह रहा हूँ कि मेरे पास कोई भी frequency component वहाँ पे नहीं. Okay, ये तो हो गया transmitter side. तो बच्चे हमने क्या किया, मल्टीप्लेक्सिंग हम किस तरीके से कर रहे हैं, मैसेज सिग्नल, लो पास फिल्टर. ये याद रखना है, ये जो लो पास फिल्टर है ये सिंपली इंश्योर करने के लिए है कि तमाम मैसेज सिग्नल्स की बैंडविड्थ WHz. उसके बाद मॉड्यूलेटर आ गया, फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर्स. आप लोगों को पता होना चाहिए कि फ्रीक्वेंसीज कौन कौन सी होंगी. अब देखो, मैंने आपको कोई भी 3 मैसेज सिग्नल दे देने हैं, मैंने आपको उनकी बैंडविड्थ बता देनी है, मैंने आपको ये बता देना है कि लो पास फिल्टर की बैंडविड्थ कितनी है. उसके बाद आगे एक कहानी सारी आपकी अपनी है कि ये फ्रीक्वेंसी FC1 FC2 क्या होनी चाहिए, होना चाहिए इधर बैंड पास फिल्टर की फ्रीक्वेंसीज क्या होनी चाहिए, ये सारी चीजें आप लोगों ने खुद डिसाइड करनी है उसके बाद. अच्छा, अब मैं आता हूँ रिसीवर साइड पे. बेटा जी सबसे पहले यहाँ पे लगे हुए हैं बैंड पास. आप जी इन बैंड पास फिल्टर का क्या मतलब है कि बैंड पास फिल्टर जो है दीज आर बैंड पास फिल्टर्स विद देयर सेंटर फ्रीक्वेंसीज सेंटर्ड एट द कैरियर फ्रीक्वेंसीज ताकि हम उन स्पेक्ट्रम को सबसे पहले रिकवर कर सकें. क्या मतलब, अब कोई बंदा मुझे ये बताए कि इसी एग्जांपल में जो कि अभी हमने यहाँ पे सेट किया, जो पहला बैंड पास फिल्टर है उसकी FC क्या होगी, उसकी सेंटर फ्रीक्वेंसी क्या होगी. अगर मुझे इस मॉड्यूलेटेड सिग्नल में से जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पे बनाया है, मुझे ये पहला सिग्नल रिकवर करना है, तो जो मेरा बैंड पास फिल्टर है उसकी सेंटर फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए? 4 kHz. बेटा मैं सेंटर फ्रीक्वेंसी पूछ रहा हूँ, सो दैट शुड बी 4 kHz. अगर मैं बैंड पास फिल्टर यूज करूँ जिसकी सेंटर फ्रीक्वेंसी 4 kHz और उसकी बैंडविड्थ कितनी होनी चाहिए, चलो अब ये बता दो उस बैंड पास फिल्टर की बैंडविड्थ कितनी होनी चाहिए. सर 0 से 8 kHz. 8 kHz. So the answer is the bandwidth should be 2W, which is 8 kHz, and the center it should be centered at 4 kHz. अगर तो मैं एक ऐसा बैंड पास फिल्टर यूज करूं तो मेरे पास मैसेज सिग्नल 1 रिकवर होगा. इसी तरीके से सेकेंड बैंड पास फिल्टर की सेंटर फ्रिक्वेंसी शुड बी 12 kHz, बैंडविड्थ शुड बी 2W, तो मेरे पास M2T भी रिकवर होगा, ठीक है. अच्छा, अब बैंड पास फिल्टर लगाए, उसके बाद डी मॉड्यूलेटर लगाया, रिसीवर फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर है, डी मॉड्यूलेशन करेगा और उसके बाद लो पास फिल्टर में से पास किया तो M1T जो है वो रिकवर होगा. तो फिर ये भी पूछ लूं अभी, चलो ये भी पूछ लेते अगेन ताकि हमारा मीटर शॉर्ट ना हो. अगर ये स्पेक्ट्रम था मेरा मॉड्यूलेटेड सिग्नल का, तो रिसीवर साइड पे जाके हम दोबारा कैरियर से मल्टीप्लाई करवाते थे, और कोई बंदा मुझे ये बताएगा जब हम दोबारा कैरियर से मल्टीप्लाई करवाते थे तो उसके बाद स्पेक्ट्रम किस तरह का बनता था? एनीवन? सर इंपल्स आ जाती थी एफसी माइनस पे और एफसी प्लस पे. ओके, एनीवन एल्स? सर 2 FC पे आ जाता है, माइनस 2 FC पे और 0 पे.
क्या बात है लड़के, तू लगता है साथ साथ पढ़ रहा है यहाँ पे, तेरी मेमोरी बहुत अच्छी है। टू एफ सी पे जाता था, माइनस टू एफ सी पे जाता था और जीरो पे आता था, ये होता था जब आप मल्टीप्लाई करवाते थे, और उसके बाद हम लो पास फिल्टर लगाते थे और इसको रिकवर कर लेते थे। तो बेटा जी यही सेम चीज़ यहाँ पे होनी है, ठीक है? अच्छा चलो करो करो, ड्रॉ करो ये पहले मैसेज सिग्नल के लिए। ज्यादा आवाम अभी जो है वो थोड़ी जागे की, बेड के पास जाके ये मैसेज सिग्नल है। सबसे पहले ये लिखो कि जो तुम्हारा बैंड पास फिल्टर है, जो कि आपको एक बैंड पास फिल्टर डिजाइन करना है एम वन टी को रिकवर करवाने के लिए, तो उसकी एफ सी क्या होगी और उसकी बैंडविड्थ क्या होगी, जो कि मैं बता चुका हूँ, ये लिखो। और उसके बाद जो डी मॉडुलेशन जब होगी, जब आप उसको कैरियर से मल्टीप्लाई करोगे तो स्पेक्ट्रम किस तरीके से किस किस जगह में शिफ्ट होंगे वो भी लिखो। सिर्फ एम वन टी, पहले कैरियर फ्रीक्वेंसी को बंदा बताए। हाँ भाई, एम वन टी को रिकवर करने के लिए जो बैंड पास फिल्टर यूज करूंगा उसकी कैरियर फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए रिसीवर साइड पे? सर सेम फ्रीक्वेंसी होगी जो हमने पहले यूज की है, 4 किलोहर्ट्ज़ ही होगी। 4 किलोहर्ट्ज़, ठीक है। बैंडविड्थ कितनी होनी चाहिए? 8 किलोहर्ट्ज़। 2W होना चाहिए। 2W, बिल्कुल ठीक है, 8 किलोहर्ट्ज़ होनी चाहिए। अच्छा चलो, अब अगर मैंने इस स्पेक्ट्रम को मल्टीप्लाई करवाया कैरियर के साथ, जो कि मैं करवा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ डीमोडुलेशन में, ये देखो फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर है, ठीक है, जो कि डीमोडुलेटर जो है उसके साथ जाके यहाँ से बैंड पास फिल्टर में से पास किया, उसके बाद डीमोडुलेशन हो रही है, फिर लो पास फिल्टर हो रहा है। तो वट आई वॉन्ट यू टू डू इज ड्रॉ द स्पेक्ट्रम एट दिस पॉइंट फॉर एम वन टी। एम वन टी के लिए इस जगह पे जो स्पेक्ट्रम बनेगा वो ड्रॉ करके दिखाओ जल्दी से। चलो बताओ, सर हमारे पास तीन स्पेक्ट्रम बनेंगे, ठीक है, एक 8 किलोहर्ट्ज़ पे, वेरी गुड, और एक माइनस 8 किलोहर्ट्ज़ पे और एक जीरो पे, वेरी गुड, शाबाश। एक 8 किलोहर्ट्ज़ पे, एक माइनस 8 किलोहर्ट्ज़ पे और एक जीरो, ठीक है। मैं 8 किलोहर्ट्ज़ वाला बनाता हूँ, तो ये आ गया मेरे पास 8 किलोहर्ट्ज़ पे, मैं माइनस 8 पे बना रहा हूँ, ये आ गया माइनस 8 पे। इनकी बैंडविड्थ आप लोगों को ऑलरेडी पता होना चाहिए, अगर ये 8 है तो दिस शुड बी 12, दिस शुड बी 4, दिस शुड बी माइनस 4। और एक बेटा जी आपके पास आएगा फोर, और उसके बाद जब मैं इसको पास करूंगा लो पास फिल्टर में से, तो बेटा जी क्या चीज आएगी लो पास फिल्टर में से पास करने के बाद? जो जीरो पे सेंटर है वो वाला हमारे पास आ जाएगा। वेरी गुड, ये आपके पास रिकवर होगा एंड दिस इज योर मैसेज, दिस इज योर एम वन एफ, या आपका एम वन एफ पे कन्वर्ट होगा तो एम वन टी आ जाएगा। ओके, तो यही प्रोसेस बाकियों के लिए भी यूज हो रहा है, एंड दैट इज व्हाट इज बीइंग डिपिक्टेड इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम। यही चीज सारे की सारे इस पर्टिकुलर डायग्राम में डिपिक्टेड, ट्रांसमीटर रिसीवर, दिस इज फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। व्हाई फ्रीक्वेंसी डिवीजन? बिकॉज व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर यूजिंग डिफरेंट कैरियर फ्रीक्वेंसीज टू इंश्योर दैट आवर मैसेज सिग्नल्स don't interfere with each other and can be recovered at the receiver side. So this is what frequency division multiplexing is. Ab yahan pe jo signal ja raha hai, that is the ye jo signal hai, this is frequency division multiplex signal. So this is UFDM, UFDMT, aur UFDMT kis tarah ka hoga ye draw kiya hua hai maine, ye UFDM F maine draw kiya, kyunki time domain representation iski draw karna mere liye possible nahi hai, ठीक है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि तीन सिग्नल्स हैं, मल्टीप्लिकेशन हो रही है, और इट्स वेरी डिफिकल्ट कि मैं इन तीनों को उस तरीके से ड्रॉ करूँ। सो फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम मेरे लिए इजी है ड्रॉ करना। सो दिस इज द फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम ऑफ फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्स मॉडुलेटेड सिग्नल। अब एक फाइनल चीज जिसके बाद मैं इसको कंक्लूड करूंगा, अगर मुझे डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर मॉडुलेशन करनी है, तो यहाँ पे जो मॉड्यूलेटर है इसकी जगह पे मैं मिक्सर यूज करूंगा, ठीक है। मॉड्यूलेटर की जगह पे मैं मिक्सर यूज करूंगा। यहाँ जो दूसरा मैंने क्या नाम आप लोगों के सामने रखा था, बैलेंस मॉड्यूलेटर, यहाँ मिक्सर यूज करूंगा
यहाँ बैलेंस्ड मॉड्यूलेटर यूज करूंगा, क्योंकि वो दोनों जो है बैलेंस्ड मॉड्यूलेटर और मिक्सर जो है वो डीएसपी एससी के लिए यूज होती है। अगर मुझे कन्वेंशनल जनरेट करवाना है तो मैं बेटर यहाँ पे मॉड्यूलेटर की जगह पे या तो यूज करूंगा सिंपल एएम मॉड्यूलेटर जो कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दी है, या फिर मैं यूज करूंगा स्विचिंग मॉड्यूलेटर। ठीक है, तो यहाँ पे अगर स्विचिंग मॉड्यूलेटर लिखा हुआ है या एएम मॉड्यूलेटर लिखा है तो इसका मतलब है कि कन्वेंशनल सिग्नल जनरेट हो रहे हैं। अगर लिखा हुआ है यहाँ पे मिक्सर या लिखा हुआ है बैलेंस मॉड्यूलेटर तो इसका मतलब है कि डबल साइडमेंट सप्रेस कैरियर जनरेट हो रहे हैं। और अगर इसके बाद यहाँ पे कोई मजीद फिल्टर्स आप लोगों को नजर आ रहे हैं, अगर इसके बाद यहाँ पे आपको मजीद कोई फिल्टर्स नजर आ रहे हैं इसका मतलब है कि या तो वीएसबी है या एसएसबी है। ठीक है, इसके बाद अगर मजीद फिल्टर्स आए यहाँ पे तो इसका मतलब या तो वेस्टिजियल साइड बैंड यूज हो रही है या सिंगल साइड बैंड एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन स्कीम यूज हो रही है। सो नाउ व्हाट यू शुड बी एक्सपेक्टिंग इज इस तरीके के डायग्राम आप लोगों के पास आएगी, आप लोगों को स्पेक्ट्रम्स दिए जाएंगे और आप लोगों से कहा जाएगा कि कैरियर फ्रीक्वेंसीज बताओ, स्पेक्ट्रम ड्रॉ करो, जो रिसीवर साइड पर स्पेक्ट्रम है उनको ड्रॉ करो और पूरा का पूरा एनालिसिस करके बताओ। दैट इज हाउ द प्रॉब्लम माइट कम अप। ये थी जनाब फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग ऑफ मल्टीपल सिग्नल। सर जनाब, सर अगर हम देखें तो जो मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर होते हैं ये एक्चुअली हमारे अगर हम टेलीफोन की एग्जांपल लें तो ये टेलीफोन के अंदर लगे होते हैं या ये उनके पास लगे होते हैं जो ऑफिसेज होते हैं? बेटा देखो ये हर देखे मॉड्यूलेटर लगे होंगे ट्रांसमीटर साइड पे और डीमॉड्यूलेटर लगे होंगे आपके पास रिसीवर साइड। रिसीवर साइड इज ऑलवेज अ कंज्यूमर साइड। ठीक है, आपके घर में जो अब तो है वो डिजिटल टेलीफोन यूज हो रहे हैं, जो एनालॉग लाइन हुआ करते थे आपके पास उसमें आपके पास रिसीवर साइड पे डी मॉड्यूलेटर लगा हुआ है। अच्छा, अब इसके एक सबसे आसान एग्जांपल जो है वो ये है कि आपकी गाड़ियों में रेडियोज लगे हुए हैं, हर किसी की गाड़ी में रेडियो है, एएम और एफएम चैनल्स आपके पास आते हैं। तो जो एएम चैनल है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटर स्कीम जो है आपके पास सिंपल एक एनवेलप डिटेक्टर लगा हुआ है आपके पास गाड़ी के रेडियो में, दैट इज एक्टिंग एज अ डी मॉड्यूलेटर। सो डी मॉड्यूलेटर्स आर ऑलवेज एट द रिसीवर साइड। द रिसीवर साइड इज द कंज्यूमर साइड, आप और मैं रिसीवर्स हैं। ठीक है, रिसीविंग साइड पे, और ट्रांसमीटर साइड पे ब्रॉडकास्टिंग आपके वो है स्टेशन है जो कि चैनल्स को ब्रॉडकास्ट करते हैं, जिस तरह एएम ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन जो है वो एएम को ब्रॉडकास्ट कर रहा है सिग्नल्स को, इसी तरीके से एफएम है। तो जो ट्रांसमीटर साइड है दैट इज द ब्रॉडकास्टर साइड, जो रिसीवर साइड है दैट इज द कंज्यूमर साइड। कंज्यूमर साइड पे डीमॉड्यूलेशन होती है, ट्रांसमीटर साइड पे मॉड्यूलेशन होती है सिग्नल्स को भेजने के लिए। सो दैट इज द आंसर टू योर क्वेश्चन। ठीक है, अगर बात क्लियर होगी तो ठीक है, अगर कुछ और पूछ रहे तो दोबारा पूछ लो। ठीक है, सही पूछता हूं। ओके गाइस, सो लेट्स हैव अ लुक एट अनदर मल्टीप्लेक्सिंग स्कीम व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग एंड दैट इज द क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग। क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग, लास्ट टाइम मैंने एक क्वेश्चन क्लास में तकरीबन मिड में पूछा था या कहीं में पूछा था और तकरीबन 90% स्टूडेंट्स उसका आंसर गलत दिया था और उसकी रीज़न ये थी कि वो क्लास में सो रहे। और वो क्वेश्चन ये था कि इज इट पॉसिबल कि मैं दो मैसेज सिग्नल्स को ट्रांसमिट करूं एट अ सेम कैरियर फ्रीक्वेंसी। ठीक है, दैट वॉज द क्वेश्चन कि मैं दो मैसेज सिग्नल्स को ट्रांसमिट कर रहा हूँ बट Both message signals are being transmitted at single carrier frequency. और उसके बाद मैं उसको recover भी कर रहा हूँ। So that was the question कि is it possible or not? और आधी क्लास चूंकि सो रही थी, इस तरह अभी भी सो रही होगी, तो इस तरह से सारों ने तकरीबन उसका आंसर लिखा नो और उसका फिर मेरा मतलब है कि they suffered. So guys, this is the scheme quadrature carrier multiplexing in which you can send two different message signals at a same carrier frequency. पहली बात तो ये होगी कि हाँ भाई दे सकते हैं और उस स्कीम का नाम क्या है, उस स्कीम का नाम है क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग। आपके सामने सर्किट बना हुआ है, तो व्हाट आई वांट यू गाइस टू डू इज कि जरा इस जगह पे जो आउटपुट आती है जरा वो लिखें क्या आएगी। सबसे पहले इस जगह की जो आउटपुट है वो लिखें, इसी तरीके से इस जगह पे जो आउटपुट आती है वो लिखें, के बाद ये जो सिग्नल यहाँ पे आ रहा है इस ये जो इसकी इक्वेशन बनती है वो लिखे। करे जी तमाम लोग शाबाश, जल्दी से
बैलेंस मॉड्यूलेटर है, तो बैलेंस कोई बंदा बताएगा कि बैलेंस मॉड्यूलेटर जो है कौन सी स्कीम के लिए यूज होता है, कौन सी एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन स्कीम के लिए यूज होता था? सी टी एस पी एस सी के लिए। बिल्कुल ठीक है, चलो फिर आउटपुट बताओ जल्दी से क्या आएगी, डी पी एस सी की आउटपुट क्या आती है? सर 2 टाइम्स ऑफ ए सी एम 1 टी कॉस 2 बाय एफ सी टी। बिल्कुल ठीक। चलो अच्छा जी, कोई और बंदा इस जगह बताया आउटपुट क्या आ रही है? हाँ भाई सर सेम आएगी, सर कॉस की जगह साइन आ जाएगा। बिल्कुल ठीक है, शाबाश, सेम आएगी तो आए कॉस की जगह पे साइन आ जाएगा, एंड दैट इज व्हाई इट्स कॉल्ड क्वाड्रेचर। इसके ये दोनों में दरमियान में 90 डिग्री का शिफ्ट आता है। ओके, तो अब कोई बंदा मुझे यहाँ पे जो यू ऑफ टी है जिसको मैं कह रहा हूँ यू QCM, quadrature carrier multiplexing, U of T, तो ये क्या आएगा ये बता दे कोई बंदा। इन दोनों को क्या कर रहा हूँ, ऐड कर रहा हूँ, ऐड कर देता हूँ। प्लस टू अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख लें, नहीं भी लिखेंगे तो कोई टेंशन नहीं, आई विल अज्यूम कि आप लोगों ने ओके। ये आ गई आपके पास क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग, ठीक है, ये सिग्नल जनरेट हो चुके हैं। अच्छा, चैनल, चैनल हमने अज्यूम किया आइडियल, और आइडियल चैनल अज्यूम करने का मतलब ये है कि कोई भी डिस्टॉर्शन नहीं है। ओके, उसके बाद फेज लॉक लूप सर्किट है, जिसका मतलब है कि जो कैरियर फ्रीक्वेंसी एफ सी है वो मैं आइडली प्रिडिक्ट करूंगा मेरे रिसीव सिग्नल से, और उसके बाद यहाँ पे एफ सी जो है इधर जा रहा है, ठीक है, बैलेंस मॉड्यूलेटर में, और माइनस 90 डिग्री के साथ इधर जा रहा है, और बैलेंस मॉड्यूलेटर यूज हो रहा है और लो पास फिल्टर यूज हो रहा है। तो अब ये करो कि ये इस जगह पे आ रहा है आपके पास कॉस 2 पाई एफ सी टी, और ये 90 डिग्री का शिफ्ट है, तो यहाँ पे आपके पास आ रहा है साइन 2 पाई एफ सी टी। बेटा जी जरा यहाँ पे जो आउटपुट आती है उसका लिखो एक्सप्रेशन, सबसे पहले करो करें शाबाश, व्हाट आई एम आस्किंग इज कि इस जगह पे जो आउटपुट है, इस जगह पे, इस जगह पे, यहाँ पे जो आउटपुट आ रही है आप लोग उसका एक्सप्रेशन। सर हाँ जी बताएं सर, 2 टाइम्स ऑफ एसी पूरी एक्सप्रेशन लिखवाओगी या पहले? अच्छा चलो पहले मैं लिख देता हूँ एक छोटा सा, यहाँ पे जो मेरे पास सिग्नल आ रहा है दैट इज यू यू सी एफ टी, ठीक है, सो मैं आपसे पूरी एक्सप्रेशन लिखवा लेता हूँ अभी, मैं पहले इसको लिख देता हूँ। आई शुड बी गेटिंग 2 टाइम्स यू यू सी एफ टी और उसके बाद कॉस जी। बेटा जी आप लिखवाएं, तो आप लिखवाना चाहते हैं सिर्फ 4 टाइम्स ऑफ ए सी एम 1 ऑफ टी, 4 टाइम्स ऑफ ए सी एम 1 ऑफ टी, ठीक है, कॉस स्क्वायर ऑफ 2 पाई एफ सी टी, ये इसके साथ ही है? यस सर, कॉस स्क्वायर ऑफ 2 पाई एफ सी टी, यस सर, अच्छा, प्लस 4 ए सी, प्लस 4 ए सी एम 2 ऑफ टी, एम 2 ऑफ टी कॉस 2 पाई एफ सी टी एंड साइन 2 पाई एफ सी टी, दोनों टर्म्स आ रही है? यस सर, कॉस या 2 पाई एफ सी टी, कॉस 2 पाई एफ सी टी और साइन 2 पाई एफ सी टी, एक मिनट चेक करने के लिए, ठीक हो गया। चलो आगे चलो, इसको अगर मैं पास करूंगा किस में से, इसको किस में से आप पास कर रहे हैं, लो पास फिल्टर में से, लो पास फिल्टर में से, ठीक है, तो वो कह रहा है कि M1T एक्सट्रैक्ट होता है, किस तरह भाई, आगे चले।
आगे बताए भाई कोई बंदा, इसको अगर मैं लो पास फिल्टर में से पास करूंगा तो M1T किस पर एक्सट्रैक्ट होगा? यहाँ पे cos 2 पाई fct sin 2 पाई fct लिखा है तो cos अल्फा cos बीटा का एक्सप्रेशन लगा लो, पर cos और sin लिखे हैं तो cos अल्फा sin sin बीटा का एक्सप्रेशन लगा लें। हाँ भाई बताओ, क्या एक्सप्रेशन थे यार? एक था ना, अब ये एक्सप्रेशन तुम लोगों ने देख लेने जरा, कॉस अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल था, कॉस अल्फा माइनस बीटा किसके इक्वल आता है, साइन अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल था, साइन अल्फा माइनस बीटा। ठीक है, ये चार एक्सप्रेशन है, इनको देख लेना। मैं इनको सिंप्लीफाई करके लिख रहा हूँ, मैं कॉस स्क्वायर थीटा को लिखूंगा 1 प्लस कॉस 2 थीटा डिवाइडेड बाय 2। अगर मैं इस एक्सप्रेशन के ऊपर ये एक्सप्रेशन लगाता हूँ तो दैट मींस आई एम गोइंग टू गेट सिंपली ए सी एम वन टी 4 डिवाइडेड बाय 2 एंड द सेकंड टर्म इज गोइंग टू बी प्लस 4 डिवाइडेड बाय 2 ए सी एम वन टी cos 4 pi fct। और इसके ऊपर अगर मैं ये एक्सप्रेशन, इनमें से कोई एक एक्सप्रेशन लगता है, मैं बुक में से देख के लिख रहा हूँ अभी जो उसने लिखा हुआ है, तो दिस इज गोइंग टू बी 4 ac डिवाइडेड बाय 2 sin 4 pi fct। ठीक है, ये जो पूरी एक्सप्रेशन है इसकी जगह पे मैंने ये लिखी है और इस एक्सप्रेशन की जगह पे ये दो टर्म। अब जब बच्चे इसको मैं पास करूंगा लो पास फिल्टर में से, तो द ओनली टर्म व्हिच इज गोइंग टू पास इज दिस वन, M1T पास करेगा। ये वाली टर्म खत्म होगी, व्हाई? बिकॉज दिस इज एट 2fc, और ये वाली टर्म भी खत्म होगी, व्हाई? बिकॉज दिस इज आल्सो एट 2fc। तो ये दोनों टर्म्स आपकी कैंसिल आउट होती है एंड यू आर गोइंग टू गेट बैक ओनली M1T। तो अब अगर मुझे मैसेज सिग्नल 1 को रिकवर करवाना था तो मेरा जो कैरियर कंपोनेंट है वो cos 2 पाई fct है, जिसके साथ मैंने उसको मल्टीप्लाई करवाया वहां पे। अगर 2t रिकवर करवाना है तो मुझे sin 2 पाई fct के साथ अगर मैं मल्टीप्लाई करवाऊंगा अपने रिसीव सिग्नल को तो m2t रिकवर होगा, और ये भी आप इसी तरीके से प्रूफ करके देख सकते हैं। यहाँ पे अब अगर m2t रिकवर करवाना है, मेरे पास जो इक्वेशन आएगी दैट वुड बी u ucm t, बट cos की जगह पे साइन के साथ आप उसको कैरियर को यूज कर रहे हैं, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो दैट इज गोइंग टू गिव यू M2T। सो गाइस, दिस इज व्हाट द क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग है। क्वाड्रेचर मल्टीप्लेक्सिंग का मतलब ये है कि जहां पे हम एक ही कैरियर फ्रीक्वेंसी जो कि FC है दोनों की, लेकिन एक कॉज सिग्नल है और दूसरा साइन सिग्नल है, एक कॉज सिग्नल है और दूसरा साइन सिग्नल है, एज अ कैरियर हम यूज कर रहे हैं, लेकिन कैरियर फ्रीक्वेंसी दोनों की सेम है और हमने उनको ट्रांसमिट करवाया रिसीवर साइड पे। आपके पास डी मॉड्यूलेटर सर्किट जो है उसमें जब आपने M1T को रिकवर करवाना है तो आप उसको कॉस के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, और जब M2T को रिकवर करवाना है रिसीव सिग्नल को साइन के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो दैट इज गोइंग टू गिव यू M1T एंड M2T। सो नाउ द क्वेश्चन इज, जो कि मैं आपसे पूछने जा रहा हूं, लेट्स से मेरे पास दो सिग्नल्स हैं, मैसेज सिग्नल्स हैं M1T और M2T। M1T की बैंडविड्थ है W, M2T की भी बैंडविड्थ है W। अब जरा ध्यान से क्वेश्चन सुनना है, ये मेरे पास दो मैसेज सिग्नल्स हैं, मैं इन दोनों मैसेज सिग्नल्स को ट्रांसफर करता हूँ, सॉरी ट्रांसमिट करता हूँ बाय यूजिंग फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग UFDMT एंड बाय यूजिंग क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग।
और जो स्कीम मैं इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ मॉडल की, दैट इज डबल साइड बैंड कंप्रेस्ड कैरियर एम। अब कोई बंदा मुझे ये बताएगा कि फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए मुझे कितनी बैंडविड्थ चाहिए चैनल की? हाँ भाई सर, एट एट व्हाट सर? जो भी यूनिट है आपने बैंडविड्थ टू बताई ना, आपने यूनिट मेंशन नहीं किया। मैंने बैंडविड्थ डब्ल्यू बताई है। ओके सर, आर यू सेइंग 8 डब्ल्यू? सर आई एम सेइंग 4 डब्ल्यू देन। वेरी गुड, सो 4 डब्ल्यू, शाबाश। और कोई दूसरा स्टूडेंट मुझे बताएगा कि क्यूसी ट्रांसमिट करने के लिए कितनी चाहिए? सर 2 डब्ल्यू चाहिए। 2 डब्ल्यू चाहिए, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। अच्छा जी बेटा, जी M1T की बैंडविड्थ थी W, DSP सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए चाहिए आपको 2W और 2W, ठीक है? फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्स में मुझे पता है कि कैरियर फ्रीक्वेंसी डिफरेंट होती है, सो 2W प्लस 2W, 4W इज द बैंडविड्थ जो कि चाहिए फ्रीक्वेंसी के लिए। क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग में एक ही कैरियर के ऊपर दोनों सिग्नल जाते हैं, सो आई नीड ओनली 2W बैंडविड्थ इन द क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग। क्वेश्चन पूछने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था, you could see the difference. Quadrature carrier multiplexing mein I am saving the bandwidth. Basically, I am saving the bandwidth in comparison to the frequency division multiplexing. So that is the difference between these two, frequency division multiplexing or quadrature carrier multiplexing. Ab disadvantage is time pe mujhe nahi pata. Zahir si baat hai, iska koi disadvantage bhi hoga ki frequency division multiplexing. Matlab aap mein se koi ye pooch sakta tha, to sir fir FDM kyun use karte hain? QCM hi use kar le. So there must be some drawback as well, which I am not aware at the moment. ठीक है, सो थिंक अबाउट इट, ये आप लोगों ने खुद जाके सर्च करना है कि यार अच्छा चलो बैंडविड्थ तो सेव हो रही है, तो यार कोई डिसएडवांटेज भी होना चाहिए, वरना एफडीएम बनाने की क्या जरूरत थी? सो थिंक अबाउट इट इन दिस वे एज वेल। सो आई एम लीविंग दिस एज एन ओपन क्वेश्चन फॉर यू गाइस टू लुक एट। तो ये दो सिग्नल मल्टीप्लेक्सिंग थी जो कि हमने देखनी थी लेक्चर के अंदर, जो कि हमने देखनी एक क्वाड्रेचर कैरियर मल्टीप्लेक्सिंग एंड सेकेंड इज फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। इसके अलावा और भी है, टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग भी है, ठीक है? इसके अलावा आपकी डिजिटल डोमेन के अंदर भी बहुत सी मल्टीप्लेक्सिंग स्कीम्स मौजूद हैं, बट वी आर गोइंग टू लुक एट दीज टू कंसल्टिंग दैट वी आर डिस्कसिंग ओनली एनालॉग कम्युनिकेशन एट द मोमेंट। ओके, सो द लास्ट टॉपिक ऑफ द लेक्चर व्हिच वी नाउ गोइंग टू लुक एट इज द, वी आर गोइंग टू लुक एट द सुपर हेटरोडाइन रिसीवर जो कि आपके पास जल्दी गाड़ियों के अंदर यूज हो रहा होता है टू रिकवर द सिग्नल। हम ऑलरेडी ये चीजें देख चुके हैं सारी की सारी, बट नाउ लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन द प्रैक्टिकल डोमेन। वी आर गोइंग टू डिस्कस द एएम रेडियो ब्रॉडकास्टिंग, एएम चैनल्स, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड चैनल्स। आपके पास गाड़ी के अंदर दो आपके पास चैनल्स आप ट्यून कर सकते हैं बेटा जी, या तो आप FM स्टेशंस को सुन सकते हैं या आप AM स्टेशंस को सुन सकते हैं। So we are discussing at the moment AM stations. Amplitude modulation है, second thing radio broadcasting है, तो इसका मतलब है जो modulation scheme use हो रही होगी that is going to be always double side band large carrier, जिसको हम conventional भी कहते हैं। तो scheme ये use होती है radio broadcasting, क्यों ये scheme use होती है? Anyone? कोई बंदा बताइए, रीजन बताई हुई है कि क्यों रेडियो ब्रॉडकास्टिंग में कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन स्कीम यूज होती है? बताओ भाई, ये लेस एक्सपेंसिव होती है रिसीवर एंड पे। वेरी गुड, दिस इज वेरी कंप्यूटेशनली लेस एक्सपेंसिव एट द रिसीवर एंड। आपको सिंपल एक एनवेलप डिटेक्टर की रिक्वायरमेंट होती है रिसीवर साइड के ऊपर, जो कि आप डायोड कैपेसिटर रेजिस्टर से बना सकते हो, जिसके बाद डीमॉड्यूलेशन हो जाती है। सो इट इज वेरी वेरी यूजफुल एट द रिसीवर एंड। अच्छा, अगर मैं ये कहूँ कि इसका डिसएडवांटेज क्या है, तो वो भी कोई बंदा बताए। ये तो एडवांटेज बता दिया आपने, डिसएडवांटेज क्या है कन्वेंशनल का? सिर्फ पावर एफिशिएंट नहीं होता। वेरी गुड, इट्स वेरी वेरी लीस्ट पावर एफिशिएंट। इसमें लार्ज पार्ट ऑफ द पावर इज बेसिकली वेस्टेड इन सेंडिंग द कैरियर कंपोनेंट और बाय सिंपली शिफ्टिंग द अपवर्ड।
पावर एफिशिएंट नहीं है, बट दैट डजंट मैटर क्योंकि रिसीवर्स आपके बिलियंस में है और ट्रांसमीटर्स जो है आपके वो कम है. दैट इज व्हाई वी कैन अफोर्ड दैट. सो ये तो पहले हो गया कि जी क्यों यूज करते हैं और क्या है. सो दिस इज अ सुपर हेटरोडाइन रिसीवर. ओके, सो पहले आप कुछ चीजें हम लिखते हैं, कनेक्ट करते हैं और फिर आगे देखते हैं कि भाई ये क्या है, क्या किस तरह काम कर रहा है. द बेसिक्स एंड द ग्राउंड आर ऑलरेडी देयर, हम पढ़ चुके हैं. वी जस्ट नीड टू लुक एट दी दिस पर्टिकुलर सर्किट. पहली बात तो बेटा जी ये कि जो फ्रीक्वेंसी बैंड है किसके लिए, एएम रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के लिए. हर ब्रॉडकास्ट के लिए कोई ना कोई बैंड मुकर्रर है. So the frequency band which is allocated for the AM radio broadcasting is from 535 to 1605 kHz. 535 से 1605 kHz के दरमियान आपके पास frequency band मौजूद है जिसमें AM radio broadcasting की जाती है. अच्छा, फिर आगे बारी आती है कि जी सिंगल चैनल, एक चैनल की बैंडविड्थ कितनी मौजूद है AM के लिए. सिंगल चैनल बैंडविड्थ, तो जो सिंगल चैनल बैंडविड्थ है एक चैनल की, दैट इज 10 kHz. यानी कि दैट इज द बैंडविड्थ व्हिच इज अवेलेबल इन द चैनल फॉर ट्रांसमिटिंग अ सिंगल मैसेज सिग्नल. अच्छा, अब कोई बंदा मुझे ये बताया कि अगर सिंगल चैनल बैंडविड्थ 10 kHz है तो मैक्सिमम मैसेज सिग्नल बैंडविड्थ कितनी होगी जो कि अलाउ है. हाँ भाई, अगर सिंगल चैनल बैंडविड्थ 10 kHz है और हर चैनल में से एक मैसेज सिग्नल जाता है तो मैक्सिमम मैसेज सिग्नल बैंडविड्थ कितनी होगी. 5 kHz. ट्रांसमिट करने के लिए एक मैसेज सिग्नल जिसकी बैंडविड्थ W हो उसको DSP LC जब आप ट्रांसमिट करते हैं तो इट रिक्वायर्स 2W बैंडविड्थ इन द चैनल फॉर ट्रांसमिशन. दैट इज व्हाट वी हैव रिटन ओवर हियर. अगर सिंगल चैनल बैंडविड्थ 10 kHz है तो इसका मतलब मैक्सिमम मैसेज सिग्नल बैंडविड्थ जो अवेलेबल है दैट इज 5 kHz. नाउ 5 kHz इज बेसिकली सफिशिएंट फॉर द ऑडियो म्यूजिक एंड वॉइस कंपोनेंट्स और इस तरह की चीजें जो कि आप सुनते हैं रेडियो पे जनरली. तो ये हो गया. अच्छा, नाउ कैरियर फ्रीक्वेंसीज. कैरियर फ्रीक्वेंसीज जो है आपके पास, कैरियर फ्रीक्वेंसीज आपके पास हैं 540 से लेके 600 kHz तक, ठीक है, विद अ स्पेसिंग ऑफ 10 kHz. 10 kHz की स्पेसिंग है हर किसी के दरमियान और 540 से 600 kHz तक आपके पास कैरियर फ्रीक्वेंसीज है. पहली 540 है, नेक्स्ट वन इज द 560, 570 एंड द लास्ट वन इज द 1600 kHz. सो ये वही बात है जो अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग में समझाई है. सो FDM यूज होगी यहाँ पे भी. सो दैट मींस FC1 इज 540, क्योंकि अगर ये 540 है तो स्पेक्ट्रम आएगा 535 से लेके 545 तक जो कि सिग्नल चैनल की बैंडविड्थ है. उसके बाद FC2 जो है दैट इज गोइंग टू बी 550. ये इंश्योर करेगा कि कोई भी स्पेक्ट्रम ओवरलैप ना हो ये फ्रीक्वेंसी. और जो लास्ट फ्रीक्वेंसी है कैरियर फ्रीक्वेंसी FCN दैट इज गोइंग टू बी 1600 kHz. तो अब कोई बंदा मुझे ये बताएगा कि टोटल नंबर ऑफ चैनल्स कितने होंगे इस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बैंड के अंदर. व्हाट आर द टोटल चैनल्स, कितने मैसेज सिग्नल आप लोग कितनी ट्रांसमिशन आप कर सकते हैं. हाउ मेनी चैनल्स आर देयर इन दिस पर्टिकुलर बैंड जो कि आपके सामने है, किस तरह निकालूंगा. ये बैंडविड्थ गिवन है,
और मैंने सिंगल चैनल की बैंडविड्थ भी बताई हुई है, अब मुझे टोटल चैनल्स निकालने हैं, तो किसका निकालूं? हाँ भाई एनीवन? सर 1060 होंगे सर, दोबारा बताएं सर, 160 जो हमारा सिंगल चैनल बैंडविड्थ था 10 किलोहर्ट्ज़, और अगर टोटल हमारे पास 1600 के हर्ट्ज़ है, तो अगर डिवाइड कर दें तो हमारे पास क्या हमारे पास टोटल बैंडविड्थ 1605 किलोहर्ट्ज़ है? आर यू श्योर? क्या टोटल बैंडविड्थ 1605 है? इस फ्रीक्वेंसी बैंड जो मैंने आपको दी है, इसकी बैंडविड्थ कितनी है? ये 1040, इसको 10 से डिवाइड कर देंगे तो 104 आ जाएंगे चैनल। बिल्कुल ठीक है बेटा जी, पहले इसको तो देखो ना, ये 1605 माइनस 535, ये रेंज है आपके पास फ्रीक्वेंसी की ना, ठीक है? इसकी बैंडविड्थ 1605 तो नहीं है, ये नीचे 535 ही तो लिखा हुआ है ये, एंड डिवाइडेड बाय एक चैनल की कितनी है 10। तो इसका जो भी आंसर है वो आपके पास बेसिकली टोटल नंबर ऑफ चैनल। अब टोटल चैनल्स का क्या मतलब है कि मतलब मैंने लिखा हुआ अपने पास 106, शायद उसको सॉल्व करके देख लो अगर यही आता है कि नहीं। तो 106 चैनल्स है, इसका मतलब है कि 106 स्टेशन आप लोग या 106 डीजेस एट अ टाइम इस पर्टिकुलर बैंड में अपने मैसेजेस भेज सकते हैं या बातचीत कर सकते हैं आपके साथ, ठीक है? सो दीज आर दी नंबर ऑफ चैनल्स एएम चैनल्स व्हिच आर अवेलेबल इन दिस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बैंड। पहली बात ये होगी, तो हजरात अब जो यहाँ पे सिग्नल आ रहा है ना आपके पास, ये एल है जेड़ा आएगा, ये होगा यू फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग टाइम डोमेन, ठीक है? फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग सिग्नल आपके पास आ रहा है, स्कीम कौन सी है? कन्वेंशनल, ठीक है? जो कि यहाँ पे आपके पास रिसीवर आपका रिसीव करने की कैपेसिटी रखता है, और उसकी ये बैंडविड्थ है, और यही है उसका नंबर नंबर ऑफ चैनल, 106 चैनल है जिनमें से कोई भी आप ट्यून कर सकते हैं। अच्छा, तो अब हम देखते हैं कि बाकी चीजें क्या है। देयर इज एन आरएफ एम्पलीफायर ओवर हियर, देयर इज अ लोकल ऑसिलेटर ओवर हियर, एंड देयर इज अ मिक्सर, ठीक है? इनका क्या मकसद है और ये यहाँ पे क्यों लगाए हुए हैं, तो इनको देख लेते हैं सबसे पहले हम। अच्छा जी, और उसके बाद IF एम्पलीफायर क्या है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। चले ये लेट मी डिफाइन दीज टर्म्स, ओके। सो पहली बात तो ये कि एक मिनट, अच्छा जी, I am going to introduce few terms। लोकल ऑस्किलेटर की जो फ्रीक्वेंसी है उसको मैं कहूंगा FLO, लोकल ऑस्किलेटर फ्रीक्वेंसी। Then I am going to introduce a term FC, जो कि ऑलरेडी हमें पता है, which is the carrier frequency। And then there is going to be another term जो कि मैं इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ, that is the FIF। And FIF is basically intermediate frequency। FIF is the intermediate frequency। Intermediate frequency। और FIF की जो वैल्यू है that is actually equal to 455 kilohertz। अच्छा, अब देखो मेरी बात सुनो, पहले थोड़ा सा एक प्रॉब्लम आपके सामने रखता हूँ और फिर मैं आपको लेके जाता हूँ। बेटा जी, अगर मेरे पास एक फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्स सिग्नल आ रहा है जिसमें रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज या जिसकी बैंडविड्थ है बेसिकली 535 से 1605 के दरमियान, और मेरे पास 106 चैनल हैं जो कि मैं रिसीव कर रहा हूँ, तो अब अगर मैं वापस जाऊँ अपने उस सर्किट में जो कि मैंने फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्स में आप लोगों को दिखाया था, ये वाला, तो इसका मतलब है इसके बाद अगर मैं कोई इंटेलिजेंट हार्डवेयर या इंटेलिजेंट प्रोसेसिंग नहीं करता, तो दैट मींस कि 106 चैनल्स को रिसीव करने के लिए मुझे रिसीवर साइड पे
बैंड पास फिल्टर चाहिए कितने, 106। उसके बाद मुझे डी मॉड्यूलेटर सर्किट चाहिए हर 106 चैनल के आगे, और उसके बाद लो पास फिल्टर चाहिए मुझे हर चैनल के लिए। ठीक है, डज दैट मेक सेंस? पहले मैं आप लोगों को प्रॉब्लम समझा रहा हूँ कि क्या प्रॉब्लम। ये है कि UFDMT हमने कहा जी 106 चैनल्स है उसके अंदर, विच मीन्स आई कैन सेंड 106 मैसेज सिग्नल्स। अगर तो मैं कोई इंटेलिजेंट प्रोसेसिंग नहीं करता तो दैट मीन्स कि रिसीवर साइड पे अगर मुझे ये 106 चैनल में से किसी को भी ट्यून करना है तो रिसीवर साइड पे मुझे 106 बैंड पास फिल्टर चाहिए, 106 डी मॉड्यूलेटर सर्किट चाहिए और 106 लो पास फिल्टर चाहिए। नाउ वी डोंट वांट दैट, हम तो ये चाहते हैं कि एक डी मॉड्यूलेटर सर्किट हो और उसी को किसी तरीके से मैं तमाम चैनल उसके थ्रू सुन सकूं जो कि 106 है। तो इसके लिए फिर ये सुपर हेटरोडाइन रिसीवर हमने डिजाइन किया हुआ यहाँ पे जो कि आपके सामने। अभी किस तरह ये काम करेगा अब मैं आपके सामने ये चीजें रखता हूँ। अभी आप देखोगे इसमें तो एक ही एम्पलीफायर है, इसमें तो यहाँ पे मिक्सर है एक ही, इसमें डिटेक्टर एक है, ऑडियो फ्रिक्वेंसी एम्पलीफायर जो कि ठीक है एक ही है सारे। सो हाउ डज दैट वर्क? पहली बात, इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी इज 455 किलोहर्ट्ज़। तो ये एक बात आप याद रख लें कि इरिस्पेक्टिव आप कौन सा मैसेज सिग्नल रिकवर कर रहे हैं या उसकी सेंटर फ्रिक्वेंसी क्या है, तमाम मैसेज सिग्नल्स आपके ट्रांसलेट होंगे इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी के ऊपर विच इज 455 किलोहर्ट्ज़। ठीक है, आपके तमाम मैसेज सिग्नल्स रिकवर होंगे इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी से जो कि 455 किलोहर्ट्ज़ उसके ऊपर जाए। तो अच्छा, ये FLO जो मैंने यहाँ पे लिखी है लोकल ऑस्किलेटर, दिस इज बेसिकली इक्वल टू FC + FIF, और FIF फिक्स्ड है, 455 किलोहर्ट्ज़ है, ये फिक्स्ड है। तो FLO लोकल ऑस्किलेटर इज बेसिकली इक्वल टू कैरियर फ्रिक्वेंसी प्लस FIF। अब जब आप ट्यून करते हैं ना अपने पास उसको रेडियो को, तो बेसिकली द थिंग विच आई एम चेंजिंग इज द लोकल ऑस्किलेटर फ्रीक्वेंसी। मैं लोकल ऑस्किलेटर फ्रीक्वेंसी को चेंज करूंगा तो FIF तो फिक्स्ड है, तो बेसिकली आई एम चेंजिंग कैरियर फ्रीक्वेंसी। अब डिपेंडिंग अपॉन मेरे पास यहाँ पे 106 चैनल्स हैं और हर चैनल किसी पर्टिकुलर कैरियर फ्रीक्वेंसी के ऊपर ट्रांसमिट हो रहा है, तो डिपेंडिंग अपॉन के मैं किस चैनल को ट्यून कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बेसिकली डिफरेंट चैनल्स की कैरियर फ्रीक्वेंसी को कैप्चर करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर लोकल FIF 455 है तो लोकल ऑस्किलेटर जो है, जो ट्यूनिंग है जिसकी मैं ट्यूनिंग करता हूँ, इसको मैं ट्यून करता हूँ, तो लोकल ऑस्किलेटर की जो ट्यूनिंग रेंज है मेरे पास वो 995 किलोहर्ट्ज़ से लेके 2055 किलोहर्ट्ज़ तक है। ये मैंने किस तरह निकाल ली, 535 में 455 ऐड किया है। ठीक है, क्योंकि ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है कैरियर, सॉरी मिनिमम कैरियर फ्रीक्वेंसी 540 है। ठीक है, मिनिमम कैरियर फ्रीक्वेंसी आपके पास 540 है और मैक्सिमम कैरियर फ्रीक्वेंसी आपके पास 1600 है, तो उनके अंदर अगर आप FIF को ऐड करेंगे तो ये रेंज बनेगी। ये शायद थोड़ी सी 990 बनती हो या 1000 बनती हो, उसको देख लेना। तो बेसिकली ये जो टर्म्स लिखी हैं, ये लिखी हैं 535 + 455 और 1605 + 455, ये जो रेंज है चैनल की बैंडविड्थ। तो व्हाट आई एम डूइंग इज एक्चुअली कि ये लोकल ऑस्किलेटर, इसको मैं ट्यून करता हूँ। जब आप रेडियो चैनल्स को पकड़ने की कोशिश करते हैं, जो लोग एफएम सुनते हैं तो उसको ट्यून करते हैं, तो बेसिकली आई चेंज, मैं आई एम टॉकिंग अबाउट AM ब्रॉडकास्टिंग एट द मोमेंट। तो मैं यहाँ पे लोकल ऑस्किलेटर की फ्रीक्वेंसी को चेंज करूंगा, बाय चेंजिंग दैट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू चेंज FC। FC क्या है, कैरियर फ्रीक्वेंसी है। कौन सी कैरियर फ्रीक्वेंसी, जिनके ऊपर मैसेज सिग्नल्स आ रहे हैं, और वो कैरियर फ्रीक्वेंसी कितनी है, 540, 550, 1600, 1600। तो डिपेंडिंग अपॉन आई विल बी एक्चुअली मैचिंग टू ईदर वन ऑफ दीज 106 कैरियर फ्रीक्वेंसीज। और अगर मैं कैरियर फ्रीक्वेंसी को पकड़ लेता हूँ, देन आई कैन एक्चुअली एक्सट्रैक्ट द मैसेज सिग्नल विच इज अवेलेबल एट दैट कैरियर फ्रीक्वेंसी। तो बाय ट्यूनिंग लोकल ऑस्किलेटर यू आर ट्यूनिंग RF एम्पलीफायर, ये जो एम्पलीफायर है, you are tuning RF amplifier to tune to one frequency and amplified. ye hai RF amplifier ka yahan pe kaam. by changing the local oscillator I am tuning my RF amplifier to
tune to one frequency and amplify it. So that is what the amplifier circuit is. ये एक सिंपल एम्पलीफायर सर्किट है जो कि एक फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई करेगा ट्यून करने के बाद. अच्छा, उसके बाद मिक्सर है, उसके बाद आईएफ एम्पलीफायर है. इन पे मैं अभी आता हूँ वापस. अब मैं आपके सामने एक थोड़ी सी इक्वेशंस की सूरत में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि बात हमें जल्दी और आसानी से क्लियर हो जाए. ओके, तो लेट्स से कि मेरे पास जो एंटीना है एम्पलीट्यूड मॉडल UAMP, ठीक है, उसके पास ये इस तरह के सिग्नल आ रहे होंगे AC 1 plus M1T cos 2 pi FC1T, ठीक है, फिर उसके बाद AC 1 plus M2T M1T and cos 2 pi ठीक है. इसी तरीके से नेक्स्ट सिग्नल जो है मेरे पास मल्टीपल सिग्नल आ रहे हैं 1 plus M3T और cos 2 pi FC3T, ठीक है, और इसी तरीके से चल रहा है. FC1, FC2, FC3 क्या है ये मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ये हो सकती है, ठीक है. अच्छा जी, ये मेरे पास सिग्नल जो कि मेरे पास कहाँ पे आ रहा है, एंटीना पे आ रहा है. एंटीना क्या, कौन सा एंटीना भाई, किधर का एंटीना, ये एंटीना, इस एंटीना पे ये सिग्नल मेरे पास आ रहा है जिसको मैंने FDM-T भी लिख सकता था या AM है या FDM जो मर्जी लिख, ठीक है, ये मेरे पास सिग्नल आ और इस तरह की फॉर्म है. अच्छा ठीक हो गया. उसके बाद मैंने क्या किया, आउटपुट ऑफ आर एफ एम्पलीफायर की आउटपुट क्या होगी. आर एफ एम्पलीफायर जो है मैंने अभी आपको बताया कि आर एफ एम्पलीफायर इज गोइंग टू ट्यून टू एनी वन ऑफ दीज सिग्नल. आर एफ एम्पलीफायर जो है वो ट्यून होगा इन मैसेज सिग्नल में से किसी भी एक मैसेज सिग्नल. सो लेट्स अज्यूम, ये पहली स्टेज है, लेट्स अज्यूम दैट आउटपुट ऑफ आरएफ एम्पलीफायर इज, आउटपुट ऑफ आरएफ एम्पलीफायर इज एसी 1 प्लस एम2टी कॉस 2 बाय एफसी 2टी. लेट्स अज्यूम इसका मतलब है कि मेरा जो लोकल ऑसिलेटर था उसको मैंने ट्यून करते हुए इस पे ट्यून किया है, ये FC2 plus FIF है, ठीक है, जो कि इस वजह से कैरियर फ्रीक्वेंसी 2 को ट्यून हुआ है और ये वाला जो कंपोनेंट है मैसेज का ये मैंने आउटपुट पे आ रहा है आरएफ एम्पलीफायर की. तो दिस इज नंबर 2, ठीक है, ये नंबर 1 है, ये नंबर 2 है, यहाँ पे आउटपुट आ गई जो मैंने लिख दी. उसके बाद आपके पास बेटर ही मिक्सर के बाद मिक्सर है और लोकल ऑसिलेटर. आओ जी इधर आप देखते हैं, अच्छा जी मिक्सर मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था. मिक्सर क्या चीज है, एक बैलेंस्ड मॉड्यूलेटर है. क्या मिक्सर इज अ बैलेंस्ड मॉड्यूलेटर और मिक्सर की आउटपुट क्या होती है, 2 times मैसेज सिग्नल और जो भी कैरियर सिग्नल आपके पास हो वो, क्या जो कि एसी कॉस 2 बाय एफसी 2. अच्छा चलो मैं लिख रहा हूँ जी, ये मेरे पास आ रहा है सिग्नल पहले, तो लेट मी राइट दैट डाउन, 2 times AC 1 plus M2T cos 2 pi FC 2T, ये एक इनपुट है, 2 मैंने लिख दिया स्केलिंग के लिए, ये पहली इनपुट. और दूसरी इनपुट उसकी क्या है, दूसरी इनपुट उसकी अगर आप इधर देखो ये पहली इनपुट है और दूसरे इनपुट बेटा जी लोकल ऑसिलेटर. सो कॉस 2 πfLOT लोकल ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी, ये इसकी दूसरी आउटपुट इनपुट है, ये पहली और ये दूसरी. और आई एम राइटिंग एक्सप्रेशन ऑफ 0.3. अब अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो ये लिख दिया, साथ 2 लगा दिया और उसके बाद मैं लिखूंगा कॉस 2 πfLO. मल्टीप्लीकेशन का साइन मैंने नहीं डाला. सो दिस इज द आउटपुट आफ्टर द मिक्सर. अच्छा अब जरा इसको सॉल्व करके देखते हैं कि ये क्या बन रहा है. सो लेट मी राइट, अब ये कॉस 2 कॉस की टर्म्स है, कॉस अल्फा कॉस बीटा, तो मैं इसको एक्सप्रेशन लगा के लिख रहा हूँ. एसी 1 प्लस एम 2 टी ये
कॉस के दोनों एक्सप्रेशन अगर मिलाऊं तो ये बनेंगे कॉस 2 पाई एफ सी 2 माइनस एफ एल ओ माइनस वाली टर्म प्लस कॉस 2 पाई एफ सी 2 प्लस एफ एल ओ प्लस वाली टर्म और टी और 2 जो है वो 2 से कैंसिल हो जाए तो उसके नीचे वो 2 भी आता। अच्छा ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। आगे आए, ये क्या लिखा है, एफ सी टू माइनस एफ एल ओ, एफ सी टू माइनस एफ एल ओ लिखा हुआ है। ये देखो ये एक्सप्रेशन एफ एल ओ इक्वल टू एफ सी प्लस एफ आई एफ, एफ एल ओ इक्वल टू एफ सी प्लस ये एक्सप्रेशन मैंने लिखा हुआ ऑलरेडी, और इसको मैं इस तरह भी लिख सकता हूँ एफ आई एफ इज इक्वल टू एफ एल ओ माइनस एफ सी, ठीक है, एफ आई एफ इज इक्वल टू एफ एल ओ माइनस एफ सी। अच्छा यहाँ पे इट डजंट मैटर कि एफ सी टू माइनस एफ एल ओ लिख रहा हूँ या एफ एल ओ टू माइनस एफ सी टू लिख रहा हूँ, क्योंकि माइनस को मैं बाहर भी निकालूंगा तो कॉस करना उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो वॉट आई एम डूइंग इज ये जो है एफ सी टू माइनस एफ एल ओ, या जो उसको मैं एफ एल ओ माइनस एफ सी टू भी लिख सकता हूँ, दिस इज इक्वल टू एफ आई एफ, एफ सी कोई भी कैरियर फ्रिक्वेंसी जिस पर ट्यून हो रहा है, सो कॉस टू पाई एफ आई एफ ई, एफ सी टू माइनस एफ एल ओ की जगह पे मैंने एफ आई एफ लिखा है। किस तरह ये एक्सप्रेशन आपके सामने यूज, ये आ गया आपके पास पहला कंपोनेंट। अब इसको क्या करूंगा, इधर देखो एफ सी टू प्लस एफ एल ओ, ठीक है, तो इसकी जगह पे मैं एफ सी टू और एफ एल ओ की जगह पे मैं ये एक्सप्रेशन डाल रहा हूँ विच इज एफ सी टू प्लस एफ आई एफ, ठीक है जी। अब मैं एक्सप्रेशन लिख रहा हूँ साफ करके, ए सी वन प्लस एम टू टी कॉस टू पाई एफ आई एफ टी प्लस ए सी वन प्लस एम टू टी कॉस टू टाइम एफ सी टू प्लस एफ आई एफ जनाब। मैंने दोनों एक्सप्रेशन आपके सामने यहाँ पे लिख दिए, ठीक है। अब देखो मजेदार बात यहाँ पे जो कि आप लोगों को बताने के लिए, थ्री आया है, उसके बाद आई एफ एम्पलीफायर है, डिटेक्टर है और ऑडियो फ्रिक्वेंसी एम्पलीफायर। ऑडियो फ्रिक्वेंसी एम्पलीफायर का सिंपल मतलब ये है जो कि ऑडियो को एम्पलीफाई करेगा। आई एफ एम्पलीफायर इज सिंपली एन एम्पलीफायर which is tuned to intermediate frequency FIF के ऊपर जो कि tuned है, ठीक है, एक band pass filter है जो कि tuned है intermediate frequency के ऊपर, और उसके बाद detector है, enveloped detector की बात कर रहा हूँ। So now if you look at this curve जो कि मैंने यहाँ पे बनाई है, number four is this point and IF amplifier is there which is tuned to intermediate frequency only, क्योंकि intermediate frequency के ऊपर tuned है। बेटा ये अगर आप इस पूरे सिग्नल को पास करेंगे एक बैंड पास फिल्टर में से जो कि IF आपका एम्पलीफायर है which is tuned to intermediate frequency, so you are going to get only this component AC 1 plus M2 T cos 2 pi F दिस इज द कंपोनेंट विच यू आर गोइंग टू गेट। ये कंपोनेंट आपका पास नहीं होगा, क्यों, क्योंकि ये 2FC2 plus FIF है, so this will not pass through the IF filter. So IF filter के बाद जो आपके पास आउटपुट आएगी दैट इज the message सिग्नल टू AC 1 plus M2T cos 2 pi FIT, that is what the output is.
ऑफ द आईएफ फिल्टर. अब इस आईएफ फिल्टर की बैंडविड्थ कितनी होनी चाहिए, तो इस आईएफ फिल्टर की बैंडविड्थ जो है वो 10 किलोहर्ट्ज होनी चाहिए, जितनी आपके पास मैसिव सिग्नल की बैंडविड्थ. और इसके बाद इनवेलप डिटेक्टर है, इसके ऊपर अगर आप इनवेलप डिटेक्टर लगाएंगे तो यू आर गोइंग टू गेट M2T, आप M2T को रिकवर करेंगे. नाउ मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में ये कहा कि सुपर हेटरोडाइन रिसीवर में हर सिग्नल जो है, हर मैसेज सिग्नल जो है वो इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी से रिकवर होगा. तो इस बात को सिर्फ स्ट्रेंथन करने के लिए आपके सामने यहाँ पे वेरी क्विकली रख रहा हूँ. लेट्स से कि हमने ट्यून किया M3T को, ठीक है, विच मीन्स FLO इज नाउ इक्वल टू FC3 प्लस FIF. उसके बाद यहाँ पे आपके पास आया FC3, यहाँ पे आपके पास FLO ही रहा और मैसेज सिग्नल मैंने 3 पे ट्यून किया, ठीक है. उसके बाद यहाँ पे जब आप एक्सप्रेशन लिखेंगे तो यहाँ पे आएगा M3T, यहाँ पे आएगा FC3, FLO उसी तरीके से रहेगा. जब आप नीचे आएंगे यहाँ पे तो यहाँ पे आएगी M3T, यहाँ पे अगेन इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी ही आएगा टर्म. तो वो अगेन यही इधर से इसी को कंपोनेंट को रिकवर करेगा जो कि M3T का है और बाकी किसी चीज को रिकवर नहीं करेगा. सो व्हाट इज हैपनिंग इज दैट एवरी मैसेज सिग्नल is going to be recovered from intermediate frequency. Her message signal intermediate frequency se recover hoga. And that is the super heterodyne receiver. So, shuru mein maine baat ki thi na ke yaar ab 106 filter lagaun aage, 106 envelope detector circuits lagaun. So, no. We have intelligently worked it around ki humne yahan pe ek IF amplifier ye intermediate frequency ka concept use kiya. और उसके बाद इररिस्पेक्टिव के लोकल ऑसिलेटर किस चैनल को ट्यून होगा, आपके आगे हमने प्रोसेसिंग इस तरीके से की कि हर मैसेज सिग्नल इज गोइंग टू बी रिकवर्ड फ्रॉम ओनली इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी एंड दैट इज द पर्पस ऑफ सुपर हेटरोडाइन रिसीवर. ठीक है, ये सुपर हेटरोडाइन रिसीवर का बेसिकली मकसद है. अब हमारे पास यहाँ पे टाइम खत्म हो गया शायद. सी आर हमारे पास कुछ टाइम और है या वो क्या सिया है हमारे दरमियान? अभी आपको आई नहीं रेडी स्टैंड मोड है, अभी कोई लैब है आप लोगों की या क्या सीन है? सर दूसरी साइड लैब स्टार्ट हो गई. लैब स्टार्ट हुई भी है. ओके गाइस, सो वी आर गोइंग टू कंक्लूड एट दिस पॉइंट. ये ओके द चैप्टर इज कंक्लूडेड नाउ. एक छोटा सा बड़ा फंडामेंटल कॉन्सेप्ट जो कि मैंने यहाँ पे डिस्कस नहीं कर सका टाइम की वजह से, दैट इज मैं सिर्फ यहाँ पे लिख रहा हूँ. There is a problem of the image frequency in the super heterodyne receiver that is assigned now. वो आप लोग खुद पढ़ेंगे और जिसको प्रॉब्लम होगी वो मेरे से पूछ लेगा कि सर मुझे ये चीज समझ नहीं आ रही, मैंने पढ़ा है और ये चीज मुझे समझ नहीं आ रही, and then I will discuss. This is very very important. मैंने ये डिस्कस करना था लेकिन टाइम नहीं है, and I have to conclude this chapter today. This is image frequency component. एक आएगा आपके पास सुपर हेटरोडाइन रिसीवर में जो कि प्रॉब्लमेटिक है, तो इसको ध्यान से स्टडी कर लेना. ये बुक में लिखा हुआ है कि ये क्या चीज है, उसको किस तरीके से कैटर किया जा सकता है. एट दिस पॉइंट आई एम कंक्लूडिंग द लेक्चर टुडे. लेट मी जस्ट डाउनलोड द अटेंडेंस एंड देन यू गाइस आर गुड टू गो. एक्सक्यूज मी सर. जी जी इरफान सर, वो बीच में सिग्नल ड्रॉप हो गई थी सर, इस वजह से थोड़ा क्लास मैंने लेट ज्वाइन किया था सर, अभी अटेंडेंस की वजह से. बेटा वो भी पता चल जाएगा कि टाइम स्टैम्प से कि तुम्हारा सिग्नल ड्रॉप हो रहा था या तुमने क्लास लेट ज्वाइन की, वो बड़ा इजी नहीं पता चल जाएगा, कोई टेंशन नहीं. सर एक और बात पूछते हैं कि हमारा नेक्स्ट लेक्चर सैटरडे को होगा या मंडे को होगा? बेटा जी मैं आपके सीआर के साथ डिस्कस करता हूँ. एक लेक्चर देखो, इफ देयर इज अ मिड, अच्छा आई हैव डाउनलोडेड द अटेंडेंस, दोज हु वांट टू लीव दे कैन लीव, ठीक है. सो आई एम नॉट होल्डिंग एनीबॉडी नाउ. देखिए आपके स्केड्यूल के अंदर नेक्स्ट वीक में मिड्स हैं, आई एम नॉट श्योर कि मिड होने या नहीं होने. वी आर वन लेक्चर बिहाइंड ओनली, ठीक है, जो कि मैंने आपका मंडे वाला दिन लेना था स्टार्टिंग में, तो मैं नहीं ले सका.
सो एक्चुअली दिस शुड बी सिक्स लेक्चर टुडे बट मेरा पांचवा लेक्चर है, एक लेक्चर में शॉर्ट हूँ, बाकी मेरा कोई लेना देना नहीं है यूनिवर्सिटी जाने और उनका स्केड्यूल जाने का उन्होंने क्या करना है। सो एक लेक्चर में आप लोगों का और इसी वीक के अंदर अरेंज करवाऊंगा सी आर के थ्रू, ठीक है। उसके लिए मैं सी आर से कॉन्टेक्ट कर लूँगा कि कौन सा सूटेबल टाइम है,